Hello guys, welcome to EduTap. I'm your mentor Veer and I welcome you all in the revision series of SEBI Grade A examination. And the section we're going to start today is of management, as you already know, and this is part 2 of our video. Guys, those who are new here, please get into the description box, check out the playlist and start with the first video. We have already covered the important MCQs in part 1, 25 questions we have covered, and today we'll start with the question number, from the question number 26. So, hello guys, hello Nilesh, hello Ajay, hello Manved, how are you guys? I think preparation is going right on the track. Maza aa raha hoga? Nahi aa raha to aaj bhi aayega, don't worry. Okay? So, if you can hear me loud and clear, just give me a thumbs up so that we can start with the session. And guys, one more thing, if you are new here, do subscribe to our YouTube channel where you can find the daily updates regarding the various exams that we are covering. Moreover guys, if you want to download the free material as well as the PDF of the sessions that we are taking, you need to subscribe to our Telegram group, the link of which you can find in the description box. And guys, there is one more thing. Aaj bhi hamara session bilingual hi hoga, because we want ki jo we can cater to the demand of maximum audience. Jo English mein hai, they can ask their doubt in the English. Those who are from the Hindi background, unka doubt I will address in the Hindi. And guys, aaj ka session, I'm just few 3-4 minutes more guys, few students will be joining us in just few more minutes. Usse pehle main kuch cheez aapko bata deta hu ki aaj jo session hoga usme what I do, I will provide you 20 seconds to read out the question. Main read nahi karunga. I just give you 20 seconds to read out the question and attempt it. Theek hai? 20 second aapko milenge, question ko padho, usko attempt karo. Then I will go into the explanation part before coming to the next question. So ye rules sabko clear hai. So we'll start with our session. Chalo ek baar jaldi se thumbs up de do, then we'll start. Question number 1, jaldi, fast. And if you can invite your friends, maza aane wala hai aaj ke session mein bhi kal ki tarah. Chalo. Theek hai? Let's start with question number 1. So guys, according to Victor Groom theory, individual's motivation to put forth efforts is determined by rational calculation in which individuals evaluate their situation. In the same regard, identify the element which explains the relationship between effort and performance. Guys, important thing here, jo bhi PDF baad mein revise karenge, jo first part of the question hai, that is general information, isko aap aise concept note ki tarah bhi yaad kar sakte hain. So question mein jo aapko ye information provide kar raha hu, that is quite important, usko bhi miss mat karna, sirf question samajh ke isko attempt mat karo. Do not consider this as a question. Question to bas itna sa hai which explain this, but this is information. Aise bahut sare questions mein aage aapko milega. So Victor Broom, teen important terminologies inhone di thi. First was expectancy, next was instrumentality, and the third was valence. Dekho, expectancy kya hai? Expectancy, what you expect. आप सेबी ग्रेड ए के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हो बिकॉज यू एक्सपेक्ट समथिंग, सो दैट इज एक्सपेक्टेंसी. टू गेट इनटू द सेबी, व्हाट यू डू, यू पुट इन एफर्ट्स. हाउ यू पुट दैट एफर्ट्स? बाय जॉइनिंग सम कोचिंग, बाय अटेंडिंग दिस सेशन. वी आर, व्हाट वी आर डूइंग दिस, वी आर ट्राइंग टू इंप्रूव अवर परफॉर्मेंस थ्रू दिस, एंड दैट इज इंस्ट्रूमेंटेलिटी. एंड आफ्टर पुटिंग इन योर ऑल द एफर्ट्स, जो भी आप एफर्ट्स डाल रहे हैं, उसके बाद क्या अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो क्या आप उसे पसंद करते हैं? दैट इज द रिवार्ड, रिवार्ड दैट यू गोना गेट. सो आपका हो जाता है, सो दैट इज द आउटकम विच इज वैलेंस. डू यू एंजॉय द आउटकम और नॉट? ओके, सो देर आर थ्री थिंग्स, एक्सपेक्टेंसी, इंस्ट्रूमेंटेलिटी एंड देन वैलेंस. द रिलेशनशिप बिटवीन एफर्ट एंड परफॉर्मेंस इज एस्टेब्लिश बाई एक्सपेक्टेंसी. ठीक है, so the answer of this question was option A, expectancy. ठीक है, किसी को कोई doubt नहीं है, तो we'll move on to the next question. And guys, Vinayak is saying the screen is not clear. Anyone else जिसको ये issue हो, जल्दी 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 जल्दी, time नहीं है यार, बहुत जल्दी.
If anyone else is facing the same issue, or should I move on to the next question? Okay, so this is what I just explained. Isko simply yaad rakhna hai, jo example diya hai. Efforts aap kyun put karte hain? Because you expect something. Then aap performance kaise improve karte hain? That is the part of instrumentality. And the reward that you enjoyed, do you like it or not? That comes under valence. So these are the three important terminologies. Now coming to next question. Attempt it. So guys, question is, which theory of motivation states that goal setting is essentially linked to the task performance, and it states that specific and challenging goals along with appropriate feedback contribute to higher and better task performance. So most of you have given the answer as B, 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 B. So I think sabko ye pata hai, expectancy, abhi discuss ki hai, Bloom expectancy theory. Guys, keywords yaad rakhna. Keywords again, pichle session mein bhi maine bataya tha ki keywords are really important. Then the answer to this question is Edwin Locke's goal setting theory. So what this theory tells about, when you have been given the freedom to set the goals, when you set the goals on your own, so you will feel much more motivated when it compares to the other way of motivation. Okay, this is what this theory talks about. Okay, then Adam Security theory aati hai. Abhi aage questions hai, usme main isko acche se explain karunga. ठीक है, सेम सेल्फ डिटरमिनेशन पे भी है, लीडर मेंबरशिप एक्सचेंज पे है. सो इस क्वेश्चन पे हम ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे. सिंपल द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज एडविन गोल सेटिंग थ्योरी. इफ यू सेट द गोल्स ऑन योर ओन, एंड गाइस व्हाट यू वांट इज, आपको चैलेंजिंग टास्क भी पसंद आते हैं. लाइक यू आर नाउ मोटिवेटेड टू क्रैक द सेबी, एंड एट द ऑल इंडिया लेवल देर आर ओनली 80 सीट्स फॉर द जर्नलिस्ट स्ट्रीम. So you can see it is a goal which has been set by you, as well as it is a difficult goal. So that's why you are motivated to achieve this as a reward. Okay, let's move on to the next question. Question number 28. जो new है उन्हें बता दूं, 25 तक हम पिछले session में cover कर चुके हैं. So Adam Security Theory guys, थोड़ा idea मैंने इसके बारे में last session में दिया था. तो आपको तीन keywords मैंने बताए थे. What were the three keywords? जिसको जिसने पिछला session attend किया है, just tell me what were the three keywords? Come on fast. इस question में थोड़ा confusion I think, because I can see a few have given the answer as E. चलो जल्दी से बताओ, फास्ट यार, बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, रिवीजन करना है अच्छे से. आज जो थ्योरीज हम कर रहे हैं, दे आर पार्ट ऑफ प्रोसेस थ्योरीज ऑफ मोटिवेशन चैप्टर. कंटेंट थ्योरीज पिछले लेक्चर में कवर्ड हो गई है. दोज हु आर न्यू, दे कैन अटेम्प्ट इट फ्रॉम देयर. इक्विटी नॉर्म, आंसर तो ठीक है, आंसर सबको पता है. इनपुट आउटपुट एंड सोशल कंपेरिजन, एंड वेन यू पुट इट दिस इनपुट एंड आउटपुट इन रेशियो, दैट कम्स एज अ पार्ट ऑफ इक्विटी नॉर्म्स. सो These are the four keywords of Adam's equity theory. अब वो क्या कहता था? Adam's, the answer to this question is guys, simple, equity. Equity norms, let's discuss this. So what Adam's equity theory says, एक individual है, he put in some inputs, like right now I'm putting my input in this organization as an edutech. Edutech में मैं अपने inputs दे रहा हूं. Now what will be the output? Output would be the financial rewards I am getting. Output would be the liking of my video by my students. Okay. So, ये जो input and output है, when I compare my input and output with the input of and output of others, like एक छोटा सा example देता हूँ, बहुत होता है, बहुत organization में, if anyone of you is from the corporate sector, वहाँ क्या होता है, हम अपने input को दूसरे के input से, यार मैं 4 घंटे काम कर रहा हूँ, वो 6 घंटे कर रहा है, but we are And sorry, मैं 6 घंटे कर रहा हूं, वो 4 घंटे कर रहा है, and we both getting equal salary, or he is getting much higher. So what will happen? There is a demotivating factor which comes into my mind.
okay? So this is what Adam's equity theory says. हम क्या करते हैं, सोशल कंपैरिजन करने लगते हैं अपने इनपुट आउटपुट का, एंड जब ये हमारे मैच नहीं होते तो वी ट्राई टू एस्टेब्लिश इक्विटी. कैसे, जब वो मुझे लगता है कि यार उसे ज्यादा पैसा मिल रहा है तो मैं क्यों एक्स्ट्रा काम करूं, मैं नहीं करूंगा. सो इस वे में, या फिर सिचुएशन को एस्केप करेंगे हम, ठीक है, सिचुएशन को एस्केप करेंगे कि ठीक है यार कोई प्रोजेक्ट आया, आई वोंट टेक दिस प्रोजेक्ट, या आई विल कम टू द ऑफिस लेट. ओके, सो मैं क्या करूंगा, अपनी एफिशिएंसी कम कर दूंगा. मैं 4-6 घंटे लगा रहा था, मैं उस 6 घंटे में भी एफिशिएंसी बिल्कुल नील कर दूंगा. सो दिस इज व्हाट एडम्स इक्विटी थ्योरी सेज. वी कंपेयर, वी डू द सोशल कंपैरिजन ऑफ इनपुट आउटपुट, एंड व्हाट वी डू, वी ट्राई टू मेंटेन अ इक्विटी नॉर्म. ओके, हाउ, थ्रू डिफरेंट वेज. समझ में आया, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. सो गाइस, अभी हमने दो इंपॉर्टेंट थ्योरीज कर ली है, व्रूम्स एडम्स एंड ऑल्सो गोल सेटिंग एडविन लॉक. इनके कीवर्ड्स याद रखना, क्वेश्चन इन्हीं कीवर्ड्स पे आते हैं, कंसेप्ट तो समझ में आ जाता है. ठीक है, सॉरी गाइस, या नेक्स्ट क्वेश्चन. अटेम्प्ट करो जल्दी जल्दी जल्दी. So guys, जो ये ऊपर की डेफिनेशन है, this completely explains the Adam's equity theory, जो अभी मैंने पूरा explanation दिया. Now question starts from here. So कल जो बहुत सारे बच्चे notes मांग रहे थे कि सर notes चाहिए, notes चाहिए, here are the notes. Question में ही notes आपको provide कर रहा हूं मैं, ठीक है, इससे ज्यादा easy आपके लिए नहीं कर सकते. Okay, so अभी input की बात की, which of the following is an input? और बेसिकली नॉट एन आउटपुट. सो द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज लॉयल्टी. लॉयल्टी इज समथिंग विच इज कैन नॉट बी इक्वेटेड विद आउटपुट. लॉयल्टी आप खुद से देते हैं, इट्स अ काइंड ऑफ इनपुट. लाइक राइट नाउ आई एम ट्राइंग टू बी एज मच लॉयल एज आई कैन टू यू ऑल गाइस. ओके, सो तीन इंपॉर्टेंट थ्योरीज, प्रोसेस थ्योरीज का मीनिंग होपफुली आप समझते होंगे कि इट एक्सप्लेन द प्रोसेस ऑफ मोटिवेशन. कंटेंट थ्योरी क्या है, they explain that pupils have a certain kind of needs on which they are motivated. But process theory ek step aage jati hai, they explain how pupils are motivated. Okay, so this is all about Adam's equity theory. Answer was E, loyalty. Yahan pe bahut sare points diye bhi hain, ek bar read kar lena, theek hai. Here, so let's move on to the next question. Question number 30, easily attempt karo, chalo shabash. I can see आज बच्चे थोड़े कम है, ओनली हार्डली अराउंड 98 to 100 स्टूडेंट्स आ गया, थोड़ा एंगेज करो सबको. So guys, most of you are saying C, self-determination, self-determination. So the right answer to this question is self-determination. So we have already discussed Edwin Locke, we have discussed Broom expectancy. Now coming to self-determination. So guys, if you choose to decide what you want to do, so you will feel much more motivated. Like, agar aap B.Tech karna chahte the, 12th mein sabse zyada important question aata hai, maths lu ya science lu. अब वहां पेरेंट्स आप पे इंपोज कर दें, यार मेरी मैथ्स अच्छी नहीं थी लेकिन पेरेंट्स ने बोला मैथ्स लो क्योंकि इंजीनियर बनना है. सो क्या होगा, क्या आप मैथ्स परस्यू कर पाओगे? नो, यू विल फील डीमोटिवेटेड. सो इफ यू फील दैट यू हैव कंट्रोल ओवर योर एक्शंस, देन यू विल बी मच मोर मोटिवेटेड. ठीक है, इसके तीन इंपॉर्टेंट नीड्स इन्होंने यहां बताए थे. सेल्फ डिटर्मिनेशन थ्योरी एक्सप्लेन्स अबाउट थ्री इंपॉर्टेंट ह्यूमन नीड्स. व्हाट वर द थ्री इंपॉर्टेंट ह्यूमन नीड्स, चलो पहले बताओ, रिवीजन भी हो जाएगा जल्दी जल्दी. फास्ट,
और मैनेजमेंट में यार पता क्या है, मैनेजमेंट इज क्वाइट सिंपल. अगर आप रियल लाइफ कॉन्सेप्ट्स भी लगाओगे ना तो आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हो. हाँ, अगर उन्होंने कुछ डायरेक्टली पूछ लिया कि किस थिंकर ने दिए, या इफ दे हैव यूज्ड सम टेक्निकल टर्मिनोलॉजीज, देन यू विल फील सम डिफिकल्टी. अदरवाइज इवन मैनेजमेंट क्वेश्चन कैन बी अटेम्प्टेड थ्रू रियल लाइफ एग्जाम्पल्स. सो अभी अभिनीत पवार इज सेइंग autonomy, competence and relatedness. So that is the right answer. These are the three human ki basic three needs hoti hai according to this particular theory. Autonomy is basically aapko, you need to have control over your actions. Then competence is that you need to have basically skills to perform. And the third is relatedness. Like right now aap logo ki teen need hai. You need to strategize your preparation. किसी कोई आपको strategy दे नहीं सकता. You need autonomy कि मेरे लिए क्या suit करता है. Okay? Then you need competence. Competence कैसे? You need to practice. You are coming to the session. You are doing some course. You are reading some books. So that is part of competence. And then coming relatedness. So आप बहुत सारे groups के member होंगे जहां आप अपने emotions share करते होंगे कि यार तेरी तैयारी कैसी चल रही है, मेरी कैसी चल रही है, मेरी तो बहुत बेकार. So, ये जो कहानियां चलती है, सो देयर आर थ्री इंपॉर्टेंट नीड्स. ठीक है, नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट. मैंने तीनों ही एक्सप्लेन कर दी है, एक बार पीपीटी देख लेना. सौरभ, पीपीटी ऑलरेडी शेयर हो चुका है लास्ट सेशन का, एंड आज का 8 बजे शेयर हो जाएगा. ठीक है यार, आई एम रियली सॉरी कि आपको कल थोड़ा सा इशू देखना पड़ा, बट टुडे द पीपीटी विल बी शेयर्ड एट 8 PM. नो वरीज, टेलीग्राम ग्रुप चेक करना, 8 PM पीडीएफ विल बी देयर. ओके, अटेम्प्ट द नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, फोकस ऑन द क्वेश्चन राइट नाउ. So question says, which theory of motivation introduced the concept of homeostasis? इसका meaning समझना चाहिए. अभिनीत, very good यार, आगे तक पता है, ठीक है. लेकिन इसको देखो, इस question को अलग अलग तरह से वो पूछ सकता है. Homeostasis का meaning समझ पूछ सकता है. They can also about that this drive reduction theory is being given by whom? Okay. So there are multiple ways the questions can be asked in the real examination. So what is the meaning of homeostasis? अपने को भूख लगी, अपन ने क्या किया, अपन ने जोमैटो उठाया यार, जो बढ़िया सा दिखा ऑर्डर मारा, और ऑर्डर मार के खाना खाया, और अपन चित, कोई मतलब नहीं. सो वो जो देयर वाज सम बायोलॉजिकल नीड दैट वाज कमिंग अप ड्यू टू व्हिच आई वाज मोटिवेटेड कि यार जोमैटो से कुछ ऑर्डर करना है, कुछ खाने का मन है. सो व्हाट वाज दैट बायोलॉजिकल नीड मोटिवेटेड मी. सो अकॉर्डिंग टू दिस होम्योस्टेसिस इज सिंपली दैट ह्यूमन हैव सम बायोलॉजिकल नीड्स एंड व्हेन दे आर फुलफिल्ड देयर मोटिवेशन एंड्स. ओके, so this is what concept of homeostasis or Charles Hull's drive reduction theory. कि एक बार physical needs या biological needs पूरी हो गई, reduction motivation में खत्म. ठीक है, need drive and drive reduce behavior. ठीक है, Zomato से order किया, खाना खाया, खत्म. चलो next question. क्वेश्चन वाज इजी, सब बी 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 सब पढ़ के आए आज. हाँ, तो क्वेश्चन क्या था? द हॉथोर्न इफेक्ट वाज फर्स्ट डिस्क्राइब्ड बाय हेनरी ए लैंडसबर्गर. सो गाइस, इंपॉर्टेंट फैक्ट फॉर द एग्जामिनेशन. क्वेश्चन खाली यही नहीं है कि क्या पूछा, मतलब हाउ, व्हाट इज द अदर नेम ऑफ हॉथोर्न इफेक्ट, हु हैज गिवन दिस कांसेप्ट, कैन आल्सो बी आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन. ठीक है, हॉथोर्न इफेक्ट से रिलेटेड हॉथोर्न एक्सपेरिमेंट्स भी हैं. So how many experiments are there? जल्दी से नंबर बता दो. उनके नाम नहीं पूछ रहा क्योंकि वो इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है. जल्दी से नंबर बताओ. निलेश सूर्यवंशी, आए निलेश यार, आई रिमेंबर योर नेम.
निलेश अपना एफसीआई वाले बैच वाले हो गया। चलो टाइम वेस्ट नहीं करते बाद में, ठीक है। तो चार मेगा इट्स अबाउट फोर नॉट फाइव, सॉरी इल्यूमिनेशन एक्सपेरिमेंट याद करो। चार इल्यूमिनेशन लाइट बढ़ती है, प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, बट देन प्रोडक्टिविटी घट जाती है, दैट वाज इल्यूमिनेशन एक्सपेरिमेंट, ठीक है। देन क्वेश्चनेयर मेथड इज आल्सो यूज्ड, देन देयर वाज सम वायरिंग एक्सपेरिमेंट आल्सो। इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए मुझे भी याद नहीं आ रहा, लेकिन चार है, एक और है, आई एम फॉरगेटिंग द नेम, तीन तो मैंने बताया, एक चौथा मैं भूल रहा हूं अभी, क्योंकि इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, बट आप लोग एक बार रिवाइज कर लेना वहां से, शायद शायद क्वेश्चन बन जाए, आई डाउट दैट। ओके, सो हॉथोर्न इफेक्ट क्या होता है? मम्मी की चप्पल देख के सबको पढ़ाई याद आ जाती है, वरना तो गेम में लगे रहते अपन, ठीक है। सो जब आपको कोई ऑब्जर्व कर रहा हो तो यू विल, योर परफॉर्मेंस और योर प्रोडक्टिविटी विल इंक्रीज, या कोई मतलब सुंदर करने जा रही हो तो अपन अलर्ट हो जाते हैं ना। ओके, सो दैट्स व्हाई दिस इज व्हाट ऑब्जर्वर इफेक्ट इज, ठीक है। लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। दादा नेम इज ऑब्जर्वर इफेक्ट, ऑप्शन बी, ठीक है। अटेम्प्ट द नेक्स्ट क्वेश्चन। इतने सीरियस मत हो यार, टाइम इज ओवर। व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन मोरल एंड मोटिवेशन? देखो यार, अगर इसको सिंपल टर्म्स में एक्सप्लेन करो, मोरल इज ए ग्रुप कंसेप्ट एंड मोटिवेशन इज एन इंडिविजुअल कंसेप्ट। अ ग्रुप मे बी हाई ऑन मोटिवेशन बट एन इंडिविजुअल मे नॉट बी। लाइक अगर हम देखें कि जब ये मोरल एज ए कंसेप्ट हम यूज करते हैं तो लाइक इसको इंडियन टीम से इक्वेट कर दो, ठीक है। इंडियन टीम में बहुत सारे प्लेयर्स होंगे, दे मे बी ऑन हाई मोटिवेशन, बट एट द सेम टाइम लाइक सपोज कोई बहुत ही लो फॉर्म में खेल रहा है, लाइक कोहली जी इस समय कोशिश कर रहे हैं, कप्तानी भी छोड़ दी है, बट हो सकता है ही इज एट लो एट दिस मोमेंट, ही माइट नॉट बी दैट मच मोटिवेटेड, उतना मोटिवेटेड शायद वो नहीं हो इस पॉइंट पे, मैं कह नहीं सकता, बट आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जाम्पल, ठीक है। सो एज ए टीम इंडियन टीम का मोरल हाई हो सकता है, भले ही साउथ अफ्रीका से हारे हैं यार, बट वी नीड टू सपोर्ट आवर टीम, ठीक है। तो दैट इज मोरल, मोरल इज ए ग्रुप कंसेप्ट एंड मोटिवेशन इज एन इंडिविजुअल, ठीक है। अगर इस कंसेप्ट को इससे रिलेटेड आप सॉरी इसे ऐसे समझोगे ना, ऐसे ग्रुप एंड इंडिविजुअल, तो आप क्वेश्चन को बहुत इजिली अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। यहां पे बहुत सारे मैंने आपको डिफरेंसेस बताए, बट द एंटायर जिस्ट इज ओनली That motive morale is a group and motivation is an individual concept. ठीक है, answer is option D to this question, which was motivation is an individual concept, whereas morale is a group concept. ठीक है, बाकी तो कहानी है। एक मिनट, एक doubt आया, sir, which book less pages should be we take for management so that it covers all the management for SEBI? कोई book नहीं at this point of time, वरना कोई आप कर ही नहीं पाओगे पूरा सिलेबस, क्योंकि कोई भी बुक होगी वो 300 से 400 पेज की मिलेगी, एज सिंपल एज दैट। इससे अच्छा है, बेटर है गूगल का यूज करो, बेसिक चीजें, अदरवाइज कंसेप्ट पिछले सेशन में कवर किए, बहुत डिटेल में कवर किए, बहुत टू ए वेरी लार्ज एक्सटेंट आई कवर्ड, ठीक है। इस सेशन में भी जितना मैं कर सकता हूं आई एम ट्राइंग टू कवर टू द मैक्सिमम एक्सटेंट, ठीक है। सो मेरा सजेशन यही होगा, अभी अपनी सोर्सेज कंसाइज रखो, सिलेबस के टैग्स पे जाओ, एंड बेटर वुड बी डू नॉट गो फॉर एनी बुक। कोई अगर सजेस्ट भी कर रहा है एज ए सीनियर प्लेयर, आई वुड से इस समय बुक करने का टाइम नहीं है, नहीं तो जो कर रहे थे वो भी भूल जाओगे, ठीक है। बाकी जो इस तरह के डाउट है आई विल टेक अप बाय द एंड ऑफ द सेशन, ठीक है। आई विल टेक आउट सम 10 टू 15 मिनट्स, अभी क्वेश्चंस कर लेते हैं, देयर विल बी अ गुड चंक ऑफ क्वेश्चंस लेफ्ट राइट नाउ, सो डू नॉट वेस्ट द टाइम, लेट्स मूव अहेड। क्वेश्चन नंबर 34,
सो गाइस मोटिवेशन हम ऑलमोस्ट कवर कर चुके हैं ज्यादा से, मतलब जो इम्पोर्टेंट पोर्शन है कंसेप्ट, वो कंटेंट थ्योरीज हमने पूरा डिटेल में कवर किया है, प्रोसेस थ्योरीज में वॉट एवर देयर वॉज इम्पोर्टेंट वी हैव ट्राइड टू कवर इट. अब सेबी इससे बाहर पूछता है तो देखो यार दैट इज मतलब वो आपका थोड़ा हार्ड लक हो सकता है. ठीक है, सो अब लेट स्टार्ट विद द लीडरशिप. कल लीडरशिप के हमने बेसिक स्टाइल्स कवर किए थे, आज व्हाट वी डू विल कवर द अप्रोचेस टू द लीडरशिप एंड द डिफरेंट मॉडल्स फ्रॉम विच द क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड. सो जो इंपॉर्टेंट मॉडल्स है वहीं से मैंने क्वेश्चन लेके आया हूं, तो एटलीस्ट जो इंपॉर्टेंट है अगर वो पूछा जाए तो आपका क्वेश्चन इजिली अटेम्प्ट हो जाएगा. ठीक है, 100% में आपके सारे मॉडल्स नहीं कवर करा सकता इन जस्ट वन आवर सेशन. ठीक है, सो लेट सी व्हाट वाज द क्वेश्चन. Which theory of leadership explains that good leaders have inborn qualities which are bestowed upon them by God and ordinary pupils cannot become good leader? So guys, there is a classical approach of leadership which is known as trite approach, which says that leaders are born, they have certain inherent qualities which make them the leader. ठीक है, तो ये बहुत classical approach है, this is not a new or modern approach. Okay? So this quote, basically leaders are born not made, is a statement under great man theory. This is the answer. Baki system approach abhi dheere dheere we'll cover it functional aayenge questions in pe. Great man theory of leadership, as per this theory leaders are born. So guys, this is a quite an important statement. Question can be asked directly. Yaad rakhna keywords kabhi mat bhulo. Like charismatic theory kya kehti hai, abhi kisi ne likha hua hai charismatic ki leaders, wo bhi charismatic bhi is a kind of trite approach. So leaders have a certain type of charisma which make their followers to follow their leader. Okay, so coming to the next question, question number 35, attempted. So functional leadership is a model that concentrates on how leadership occurs rather than focusing on how does they lead. So ye functionalist approach hai, abhi pichle question mein we talked about there was an option which was mentioned as functionalist approach. So guys, isme kya hota hai, the thinkers do not think about the style of the leader, they think about how the leadership is occurring. Okay, so जो हमने पहले कवर की ट्राइट अप्रोच, नाउ दिस इज अ डिफरेंट, दिस इज फंक्शनल अप्रोच. स्टाइल्स पिछले सेशन में कवर कर चुके, तो ये जो डिफरेंशिएशन है ये याद रखना, इसका वन ऑफ द टाइप इज दिस वन. फंक्शनल का जो एक अप्रोच है वो इस क्वेश्चन में पूछा है, लाइक एक्शन सेंटर्ड थ्योरी, ये क्या कहती है और हु हैज गिवन दिस. अभी क्या कहती है अभी बताऊंगा, लेकिन हु हैज गिवन दिस, द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज जॉन एडेयर. सो मोस्ट ऑफ यू हैव गिवन द राइट आंसर. Then what this theory talks about? This theory divides the leadership into three simple components. One is individual, that individual has certain kind of needs. Agar usko khud se objective set karne ko milega, to he will be much more in a position of a leadership. Then as a team, what team demands? How leadership occurs in a team? So what are the demands of a team? Wo yahan pe points maine mention kiye hain, like कम्युनिकेशन, दैट अगर टीम के बीच में कम्युनिकेशन प्रॉपर नहीं होगा, सो देयर वोंट बी अ लीडरशिप दैट कैन अकर इन द टीम. देन दे नीड टू हैव अ टीम बिल्डिंग एक्सरसाइज, दे नीड टू फील दैट दे बिलोंग टू ईच अदर. देन मोटिवेशन, देन डिसिप्लिन. सो दीज आर द सर्टेन कैरेक्टरिस्टिक्स रिलेटेड टू द टीम. देन देर आर सर्टेन थिंग्स विच रिक्वायर्स और विच आर द नीड्स ऑफ टास्क, लाइक यू नीड टू हैव the objectives, realistic objective. कहानी आप कुछ भी बना दो कि मतलब like आप एक BTech graduate and you want to qualify for some research stream for which you are not even eligible. So that is मतलब वो realistic ही नहीं है वो objective. ठीक है, then allocating of responsibility. So task कैसे आप close कर सकते हैं, जब आप उसे responsibly, आप ऐसे बंदे को task दे दें जिसे वो task का ABCD नहीं पता,
लाइक आप किसी फोरमैन को सीधे सडनली एकदम सीईओ बना दें, हु डजंट हैव एनी एक्सपीरियंस ऑफ लीडिंग अ टीम, सो कैसे होगा वो? ठीक है, सो दिस इज व्हाट द एक्शन सेंटर्ड थ्योरी टॉक्स अबाउट. इट फोकसेस ऑन थ्री इंपॉर्टेंट थिंग्स: टास्क, इंडिविजुअल एंड टीम. रिमेंबर द कीवर्ड्स. ठीक है, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. योगेश, आज अराउंड 30 क्वेश्चंस, लेकिन आई कैन सी आज व्यूअरशिप थोड़ी डाउन है, ओनली 100. कल देयर वाज अराउंड 180 और 200 लाइव. सो यार, दिस इज नॉट अ मोटिवेटिंग फैक्टर. चलो क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, फिर देखते हैं. सो गाइस, वी हैव डिस्कस्ड टू इंपॉर्टेंट अप्रोचेस: फंक्शनल अप्रोच, ट्राइट अप्रोच, एंड दिस इज द थर्ड वन, कंटिजेंसी अप्रोच. ये क्या कहती है कि लीडरशिप जो है ना, इट डिपेंड्स ऑन अ सिचुएशन. नीदर लीडर्स आर बॉर्न, नीदर लीडर्स आर मेड, दे आर दे दिस द लीडरशिप क्वालिटी केम आउट ऑफ सम सर्टेन कंटिजेंसी, सर्टेन सिचुएशन. ठीक है, उसका एक मॉडल है फील्डर कंटिजेंसी मॉडल. उन्होंने क्या किया कि आदमी सिचुएशन के डिपेंड करके डिफरेंट लीडरशिप स्टाइल उसकी अकर होती है, और उसके लिए उन्होंने क्या किया, एक स्केल बनाया. He prepared a scale. ठीक है, उस पर आप जब रेटिंग करोगे तो यू कैन इजिली गेट द टाइप ऑफ लीडरशिप दैट इज बींग दैट इज सुटेबल फॉर अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ सिचुएशन. एंड ही नेम्ड दैट स्केल एज लीस्ट प्रेफर्ड कोवर्कर स्केल. ठीक है, सो हम यहां पर सिर्फ अप्रोचेस ही कवर नहीं कर रहे, वी आर कवरिंग ऑल्सो द इंपॉर्टेंट मॉडल्स. सो ये कंटीजेंसी का बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉडल है, भूलना मत इसको. ठीक है, लीस्ट प्रेफर्ड कोवर्कर, ये उन्होंने एक चार्ट बना दिया अकॉर्डिंगली. जैसे किसी को अगर कोई फ्रेंडली है, सो यू कैन रेट हिम. देयर इज अ स्केल ऑफ अनफ्रेंडलीनेस एंड फ्रेंडलीनेस. अब इसके बेसिस पे आप उसको किसी सिचुएशन में हाउ ही कैन लीड दैट स्टाइल विज दैट सॉरी लाइक सपोज देर इज अचुएशन वेर यू रिक्वायर बेसिकली मोर क्लोजनेस, मोर रिलेटेडनेस. सो उस सिचुएशन में ही इज नॉट अ पर्टिकुलर रिप्रेजेंटेटिव फॉर लीडिंग द ग्रुप. ओके, सो दिस वॉज अबाउट लीस्ट प्रेफर्ड कोवर्कर. नाउ विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. जल्दी से, जल्दी जल्दी जल्दी, तीन अप्रोचेस हो गई है हमारी. So guys, another approach, behavioral approach, उस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है. बिहेवियरल अप्रोच क्या कहती है? That leadership depends on the behavior of an individual. बहुत सिंपल है. शुभाशीष, अगर लेट हुए कोई बात नहीं दोस्त, बाद में पीडीएफ से रिविजन कर लेना या फिर सेशन देख लेना फास्ट फॉरवर्ड में. टाइम तो अब यार वापस तो जा नहीं सकते, कोई बात नहीं, कभी कभी होता है लेट. ठीक है, तो उसके दो इंपॉर्टेंट मॉडल्स हैं. What are those models? जल्दी से बताओ. एक तो ये ब्लैक एंड माउंट मॉटन मैनेजीरियल ग्रेड है, दूसरा क्या है? जल्दी there is a very famous study, उसपे भी क्वेश्चन आ सकता है. Come on fast यार, जल्दी जल्दी, आज इंटरेक्शन स्लो कैसे है? इसके बारे में, ब्लैक एंड माउंटन के बारे में तो मैं आपको बताऊंगा जल्दी. Yes, वेरी गुड अभिनीत. ओयो इन मिशिगन स्टडी, वो क्या कहती थी कि दे आर टू टाइप्स ऑफ लीडर, वन इज टास्क ओरिएंटेड, अदर इज परफॉर्मेंस ओरिएंटेड. वहीं इसको मॉडिफाई किया ब्लेक एंड मॉर्टन ने. उसने क्या किया है, परफॉर्मेंस को और टास्क को एक ग्राफ पे रिप्रेजेंट किया, और वहां पे उसने इसको पांच कैटेगरी में ब्रेक डाउन कर दिया. सो द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन ई, विच वॉज मिडिल ऑफ द रोड. अब वो क्या किया, देखो चार्ट देखो, यहां पर उसने कंसर्न फॉर द पीपल, then task, concern for the task, this means task oriented and pupils oriented. यहां पर क्या किया, जो
9-0 पे आए, दे आर ऑथोरिटेटिव. देन 9-9 टीम लीडर, 0-9 कंट्री क्लब, इम्पॉवरिश जो 0-0, एंड बेसिकली द बेस्ट इज मिडिल ऑफ द रोड, दैट इज 5-5. सो इसने क्या किया, इन सिंपल पांच टर्मोलॉजीज दे दी, उन्हें याद कर लो, उनके नाम याद कर लो, दैट इज मोर देन इनफ. इट डिपेंड्स कि लोग कितने ज्यादा पीपल के लिए कंसर्न करते हैं या फिर दे आर टास्क ओरिएंटेड. राइट नाउ इफ आई एम टास्क ओरिएंटेड, मेरा केवल एक ही मोटो होगा, आई जस्ट वॉन्ट टू मूव ऑन एंड आई जस्ट वॉन्ट टू कंप्लीट द क्वेश्चन, दैट्स इट. आई डू नॉट केयर एनीथिंग अबाउट कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं. If I'm people oriented, what I'll do, I will check out the comment section कि यार बच्चों को समझ में आया नहीं आया, ठीक है उसको. So this is concern for the people. Now उसी को इस characteristic को different parameters पे divide करके उसने पांच styles बता दिए, ये हैं, ठीक है. 5-5 coordinates भी थोड़ा याद रखना, इस पे भी by chance there is a chance that the question might be asked. They can ask that coordinate 1,9 stands for what and what characteristic this have, okay? कंट्री क्लब, आपको मीनिंग पता होना चाहिए. कंट्री क्लब मीन्स ही इज हाईली ओरिएंटेड टुवर्ड्स द पीपल एंड लेस फॉर द टास्क. तो क्वेश्चन ही सिर्फ अटेम्प्ट नहीं करना, क्वेश्चन का एंटायर थीम समझना है, कहां कहां से क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है. और आरबीआई ग्रेड बी के लिए जो देख रहे हैं मजा आएगा, डोंट वरी, प्रिपरेशन एनहांस ही होनी है, आराम से देखो, नो वरीज. सो दिस इज द क्वेश्चन. नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी से अटेम्प्ट करो. So, behavioral approach भी हमने कवर कर ली, इंपॉर्टेंट. OEO एंड ब्लैक एंड मॉडर्न मैनेजरियल ग्रिड बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है. So guys, a leader is someone who can see how things can be improved and who rallies people to move towards that better vision. In the same regard, which leadership style is also known as life cycle theory of leadership. So guys, कल मैंने क्या कहा था? आज हम basic level of styles cover करेंगे. Then today हम थोड़ा advanced level पे जाएंगे. So these are the advanced level questions. Tarun, blur दिख रहा है यार? Anyone else यार, क्योंकि I can see कि only a few students who are saying कि वहाँ पे screen सर थोड़ी blur है, या तो यार अपने YouTube का थोड़ा सा setting change करके देखो, maybe that is an issue because many of the students are saying कि कोई issue नहीं है screen पे. यार अगर मेरे को reach out करना है तो you need to reach out our support team, मैं बाद में उसका contact number as well as email share कर दूंगा, no worries. ठीक है, देखो यार प्रॉपर है तो आई थिंक आपको यूट्यूब की थोड़ी अपनी सेटिंग चेंज करनी होगी डिस्प्ले की, या फिर नेट स्पीड थोड़ी, आई थिंक वो दैट इज कमिंग एन इशू. बिकॉज आज के सेशन में आई डू नॉट वांटेड एनी डिले, सो मैंने थोड़ा यू नीडेड अ बेटर नेट, ठीक है. सो द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज हर्शे एंड प्लैंकार्ड सिचुएशनल थ्योरी. सो गाइज, अनदर मॉडल ऑफ सिचुएशनल कंटीजेंसी थ्योरी का एक मॉडल अभी पिछले क्वेश्चन में पढ़ा है, एक ये है. इंपॉर्टेंट, जो भी मॉडल्स बता रहा हूं पर्टिकुलर अप्रोच के, याद रखना क्वेश्चन उन पे आ सकता है. सो इन्होंने क्या किया, व्हाट ही डन, ही हैज डिवाइडेड द लीडरशिप स्टाइल इनटू फोर टाइप्स एंड आल्सो ही हैज टोल्ड दैट देयर आर फोर मैच्योरिटी लेवल्स. उन्होंने क्या किया कि भैया देखो, चार लीडरशिप स्टाइल होते हैं और चार ही मैच्योरिटी लेवल्स होते हैं. मैच्योरिटी लेवल्स को इन्होंने ग्रेडिंग दे दी M1, M2, M3 एंड M4, और जो लीडरशिप स्टाइल्स थे उनको इन्होंने नेमिंग दे दिया, लाइक टेलिंग, सेलिंग, पार्टिसिपेटिंग एंड डेलीगेटिंग, ठीक है. सो ये चारों नेम बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन इन पे किसी पे भी आ सकता है कि व्हाट अल्टेली टाइप ऑफ ए लीडर मींस टू यू, मतलब वो लैंग्वेज कुछ भी फ्रेम कर सकते हैं, बट ओवरऑल दे वॉन्ट टू आस्क अबाउट टेलिंग. सो टेलिंग आर द पीपल्स हु आर हाई ऑन टास्क एंड लो ऑन रिलेशनशिप. So, इन्होंने जब मैच्योरिटी लेवल भी डिफाइन किया, लेट्स सी व्हाट वाज द मैच्योरिटी लेवल, M1, M2, M3, M4. सो M1 को इन्होंने कहा, दीज आर द पीपल्स हु आर एट लो लेवल ऑफ मैच्योरिटी, मींस दे लैक द एबिलिटी टू डू अ टास्क एज वेल एज दे आर अनविलिंग टू डू अ टास्क. सो अगर M1 को
What kind of a leader can lead? A telling type of leader can lead because he is high on task and low on relationship. So he can direct the individual. This M1, low maturity person, needs direction at each and every point of time. So only the one who is at high at the task can lead him in a much better way. So depending on the maturity and the style of a leader, situational leadership can take place. समझ में आया ये मॉडल अच्छे से? सो विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. नहीं आया तो डाउट पूछ लो. सिर्फ चार स्टाइल बताए, चार मैच्योरिटी लेवल. ज्यादा डिटेल में याद रखने की जरूरत नहीं है. हाँ, लीडरशिप स्टाइल याद रखना है. टेलिंग क्या होता है, सेलिंग क्या होता है. सेलिंग इज द वन हु इज हाई ऑन द रिलेशनशिप एंड लेस ऑन द टास्क. नाम बदल रहे हैं सिर्फ मॉडल्स में, ठीक है? तो कीवर्ड्स अगर भूल जाओगे तो क्वेश्चन में दिक्कत आएगी, इवन इन द रियल एग्जामिनेशन. सो कंसेप्ट समझना बहुत इंपॉर्टेंट है एंड कीवर्ड्स याद रखो. क्वेश्चन कीवर्ड पे ही खेलेगा. ओके, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. ये थोड़ा सा मैच्योरिटी लेवल का मैंने बता दिया है, पढ़ना चाहो पढ़ सकते हो, थोड़ा बेसिक आइडिया रखना, ठीक है? क्वेश्चन नंबर 39 अटेम्प्टेड. रोनल यार, क्वेश्चन कैसे आएंगे? इससे अच्छा क्वेश्चन तो कोई नहीं पूछ सकता. क्वेश्चन कैसे आएंगे यार? देखो, क्वेश्चन से भी मैं व्हाट आई एक्सपेक्ट कि मैनेजमेंट के जो क्वेश्चन होंगे दे आर एट बेसिक लेवल. बट हाँ, वन और टू क्वेश्चन विल बी देयर विच यू मे फील दैट दे आर आउट ऑफ कंटेक्स्ट. बट वो इसलिए लगता है क्योंकि हमारी कवरेज ऑफ द सिलेबस आउट ऑफ कंटेक्स्ट नहीं जाती है. तो यहां जो मैं आपको बता रहा हूं, देखो हम क्या करते हैं, हम जब प्रिपरेशन करते हैं ना, हम कीवर्ड्स भूल जाते हैं. तो हमें लगता है ये क्वेश्चन तो आउट ऑफ सिलेबस आ गया. बट क्वेश्चन वही कीवर्ड्स पे होता है, बेसिक कंसेप्ट पे होता है. मैनेजमेंट कोई टफ चीज नहीं है, यू कैन इजीली डू सो इन अ मिनिमम टाइम. यही जो बेसिक थ्योरीज, बेसिक स्टाइल्स आपको बता रहा हूं, यही एग्जाम में आएंगे. बट किस वे में आएंगे, वी एक्चुअली डू नॉट नो. ओके, एक दो क्वेश्चन तो आपको डेफिनेटली ऐसा मिलेगा जो बाउंसर होगा और वो आपके लिए नहीं सबके लिए होगा, और उसके बेसिस पे आप पूरे मैनेजमेंट को जज कर लेंगे इट इज टफ. वहीं आपको छह क्वेश्चन इजी होंगे, बट यू विल से नहीं यार, सातवां क्वेश्चन तो टफ आया, तो मैनेजमेंट टफ था. नाउ कमिंग बैक टू द क्वेश्चन, इन विच लीडरशिप थ्योरी देयर इज अ डायनेमिक रिलेशन बिटवीन द लीडर्स एंड इट्स फॉलोअर, एंड इट एक्सप्लेन्स हाउ दोज रिलेशंस कैन ईदर कंट्रीब्यूट टू ग्रोथ और होल्ड पीपल बैक. सो गाइस, वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट. क्वेश्चन हैज बीन आस्क्ड इन द प्रीवियस ईयर्स ऑफ रेगुलेटरी बॉडीज. This is also known as leader member exchange theory. इसमें क्या होता है कि जो leader member का association होता है ना, जो subordinates होते हैं, तो उसका एक group होता है. एक होता है close group, उसके साथ उसकी leadership style different होगा. एक होता है basically जो keywords LMX theory ने दिया है वो in group and out group दिया है. अगर इसका example देखें, किसी बाबा का देख लेते हैं. आप हर बार कहोगे सर बाबा क्योंकि बीच में ले आते हो, यह बहुत सिंपल एग्जाम्पल आते हैं ना उनसे, और बाबा को हर कोई लीडर मानता है, ठीक है? मैं किसी बाबा का नाम नहीं ले रहा, बट जस्ट टेक इट एज अ एग्जांपल. तो उनके जो एक क्लोज होते हैं ना, बहुत क्लोज अनुयायी जो होते हैं, अगर किसी ने वो देखी, वो पीके में जो बाबा जी थे उनके कुछ क्लोज थे ना, सो उनके साथ बाबा जी की रिलेशन अलग थी. देन बट जो बाबा जी बाकी लोगों के लिए थे, उनके साथ रिलेशन डिफरेंट थी. So there is a dynamic relation between the in-group and out-group. So members और leader के बीच में जो relationship होती है, उसका ही explanation यहाँ दिया है. Sir, elections are coming. यार, election की बातें मत करो. देखो, focus करो study पे. So this is leader-member exchange theory. यही मैंने बताया. In-group होता है, एक out-group होता है. आप पूरे group के, आप हो सकता है यार वो बाबा जी जब in-group हो तो वहाँ मतलब something चल रहा हो. एंड जब वो पूरे मेन उनकी ऑडियंस बैठी हो तो बहुत अच्छे प्रवचन देते हो कि यार स्मोकिंग इज बैड एंड समथिंग इज बैड. ओके सर, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14. 15 क्वेश्चन बचिए, टाइम बहुत कम है, जल्दी जल्दी करो. इन द फील्ड ऑफ लीडरशिप, पावर टू रिवॉर्ड प्रमोट और ग्रांट ऑफ की रिसोर्सेज इज कॉल्ड एज रिसोर्स प्रमोट टाइटल पावर रिवॉर्ड पावर. व्हाट इज
एक्चुअली मीन्स. अरे ज्यादा मजे मत लो यार, कोई मुझे आके उठा ना ले भाई, बहुत डर लगता है. जस्ट किडिंग. सो देखो, लीडरशिप के स्टाइल्स हमने कवर की, डिफरेंट अप्रोचेस हमने कवर की अभी पीछे, डिफरेंट सिचुएशनल, फंक्शनल, जो भी हो सकती थी, इंपॉर्टेंट आई कवर्ड दैट. उसमें जो इंपॉर्टेंट मॉडल्स होते थे इन अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ अप्रोच, आई कवर्ड दैट. आपको मैंने बहुत सारे क्रॉस क्वेश्चंस भी किए. सो वॉट एवर आई हैव कवर्ड दैट इज इंपॉर्टेंट, दैट्स व्हाई द सीरीज इज नेम एज रिविजन सीरीज अलॉन्ग विद इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज ऑफ मैनेजमेंट. ठीक है, फर्स्ट सेक्शन में मोटिवेशन खत्म हुआ, कंटेंट थ्योरीज. इस सेक्शन में अभी तक हमारा प्रोसेस थ्योरीज कवर हो गए मोटिवेशन के एंड लीडरशिप. तो वी हैव ऑलमोस्ट कवर्ड द टू वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, मोटिवेशन एंड लीडरशिप. और यहां से आई एम होपिंग आपको क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा. ठीक है, और वो या तो बहुत बेसिक होगा या बिल्कुल आउट ऑफ कंटेक्स्ट होगा. तो रिमेंबर, यस नेहा, कीवर्ड्स आर इंपॉर्टेंट, उनको मिस बिल्कुल मत करना. कीवर्ड्स मिस हुए, मीनिंग तो ठीक है, मीनिंग तो आप मैनेजमेंट में रियल लाइफ से भी निकाल लोगे. जो वर्ड्स यहां लिखे हैं कुछ और थोड़ी है. अब जैसे लीडरशिप मेंबर, सॉरी लीडर मेंबर एक्सचेंज थ्योरी है, क्या है? इट इज अ डायनेमिक डाइट थ्योरी, मतलब बेसिकली जो आपस में आपकी रिलेशन है वही तो है. तो लीडर मेंबर एक्सचेंज, हाउ द एक्सचेंज बिटवीन अ लीडर एंड मेंबर इज टेकिंग प्लेस. अब हाँ, इसमें कीवर्ड क्या आ गया? वर्टिकल, बिकॉज लीडर इज ऑन हायर ऑन द हायरार्की. अब यहां हम कंसेप्ट नहीं लगा पाते, हम ये सोचते हैं यार मैनेजमेंट इज समथिंग आउट ऑफ आवर रीच. ऐसा कुछ नहीं है, वर्ड्स के मीनिंग पे जाओ, इजिली कर दोगे. ठीक है, सो दिस इज अबाउट द पार. देर आर डिफरेंट कंसेप्ट और डिफरेंट टर्मोलॉजीज रिलेटेड टू द पार विच आई वॉन्टेड टू टेल यू, बिकॉज उनपे भी क्वेश्चन आ सकता है. सो हियर आर फाइव डिफरेंट टाइप्स ऑफ पार एंड द कंसेप्ट इज बींग गिवन बाय फ्रेंच एंड रेविन्स. ही हैज गिवन फाइव डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ पार. वन इज कोएर्सिव, अदर इज रिवॉर्ड, थर्ड इज लेजिटिमेट, फोर्थ इज एक्सपर्ट, एंड फिफ्थ इज रेफरेंट. सो पिछले क्वेश्चन से, आंसर से पहले पहले इन सबका मीनिंग समझ लो क्या है. कोएर्सिव, कोएर्सिव मीन्स थोड़ा स्पीड इंक्रीज करिए. ठीक है यार, मैं तो स्पीड एकदम खत्म कर दूं. मैंने भी बोला आई कैन बी टास्क ओरिएंटेड बट आई ऑल्सो नीड टू बी पीपल ओरिएंटेड. ठीक है, तो मुझे सबके सोच के चलना होगा, थोड़ा सा ज्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा. ठीक है, कोएर्सिव क्या होता है? मैं आपको कितनी इजिली पनिशमेंट दे सकता हूं, फोर्सफुली. वेरी गुड, राइट करेक्ट, ओ सॉरी राइट आंसर, धमकी. हाँ, सो नाउ अंशु इज कोर्सिंग मी, शी इज एक्सरसाइजिंग कोर्सिव पार. देन रिवॉर्ड, रिवॉर्ड इज हाउ इफ यू कैन डिस्ट्रीब्यूट द रिसोर्सेज, इफ यू हैव दैट मच ऑफ पार और नॉट. देन लेजिटिमेट, लेजिटिमेट मीन्स यार मैनेजर जो होता है उसके पास अपने जूनियर को सताने के अलावा कुछ होता ही नहीं है, सो ही कैन पनिश देम बिकॉज He has the legitimate power. Supreme Court judges, milords, they can pass on the judgment. Sahi ho galat ho, that is different, but they have the legitimate authority. Then expert, ye jo hai na, ye ab main ye power exercise karta hu. Theek hai? I have the skill to explain the finance and management in a simple way. So I am exercising my power because of expertise in this subject. चचा विधायक है हमारे, हाँ वेरी गुड. देन रेफरेंट, रेफरेंट इज बेसिकली बिकॉज ऑफ सम करिश्मा. मोदी जी करिश्मा, मतलब बहुत सारे लोग उन्हें हेट करेंगे, बहुत सारे लाइक करेंगे, बट ही डेफिनेटली हैज सम करिश्मा. गांधी जी, उनका एक अलग करिश्मा था, वो बात और है कि मैं बहुत बड़ा फैन नहीं हूं बट आई स्टिल लाइक हिज करिश्मा. ठीक है, तो किसी को बुरा लगता है भाई, बुरा मान लो यार. पढ़ने आयो, बुरा मानने नहीं, पढ़ो. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. सो दीज आर द फाइव इंपॉर्टेंट टाइप्स ऑफ पावर. लेट्स कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 41. सो ये याद रखना, अडॉल्फ हिटलर वॉज अ लीडर ऑफ नाजी. यार एक इंपॉर्टेंट राइट का ये मॉडल है, ये भी याद रखना. बहुत सारे मैंने आज मॉडल्स डिस्कस किए. मॉडल्स मींस बेसिकली दीज आर सम सर्टेन टाइप ऑफ स्पेसिफिक रिसर्चेस दैट हैज बीन डन अंडर वन पर्टिकुलर टाइप ऑफ अप्रोच. सो दिस इज ऑल्सो अ ट्राइट अप्रोच बेस्ड मॉडल.
ठीक है, गॉर्डन एलपोर्ट ट्राइड थ्योरी, थ्योरी कह लो मतलब मॉडल कह लो, इट्स क्वाइट सिमिलर. सो व्हाट ही हैज डन, यार डर लग रहा है यार मनीषा. पत्थर बैठ के नहीं मारना मेरे. अरे लास्ट टाइम आई गेट द सजेशन फ्रॉम द स्टूडेंट कि सर यू नीड टू गिव अस सम टाइम टू अटेम्प्ट द क्वेश्चन, सो दैट्स व्हाई आई एम गिविंग 20 सेकंड्स और उतनी देर के लिए मैं गायब हो जाता हूं. ठीक है, यू हैव 20 सेकंड्स टू अटेम्प्ट द क्वेश्चन. सो कमिंग बैक टू द क्वेश्चन, एक्सप्लेनेशन टू दिस क्वेश्चन इज अकॉर्डिंग टू गॉर्डन एलपोर्ट ट्राइड थ्योरी, इन्होंने क्या कहा, देयर आर थ्री इंपॉर्टेंट टाइप्स ऑफ ट्राइड इंडिविजुअल हैव. ठीक है, ऊपर की कहानी वो जस्ट केस है, मैं पहले बता देता हूं. सो व्हाट ही हैज सेड, देयर आर थ्री इंपॉर्टेंट टाइप्स ऑफ ट्राइड. वन इज कार्डिनल. कार्डिनल क्या होते हैं, कार्डिनल वो होते हैं जिससे आप किसी भी पर्सन को इजिली आइडेंटिफाई या इजिली रिलेट कर सकते हैं. दीज आर मच मोर रिलेटेबल ट्राइड्स. लाइक आप अडोल्फ हिटलर को क्या कहते हो, ही वॉज अ ऑटोक्रेट डिक्टेटर. सो वॉट वॉज दीज, आप किसी को यह नहीं पता होगा कि जो अपना अडोल्फ हिटलर था वो पेंटर था, किसी को पता है, नहीं पता है. अगर आप उसे कहने लगो नहीं, हिज ट्राइड वॉज पेंटिंग, सो दैट इज नॉट अ ट्राइड, सॉरी ट्राइड, सॉरी दैट इज अ ट्राइड, बट वो उसके पर्सनैलिटी से रिलेटेबल नहीं है. हम उसको किससे रिलेट करते हैं इजिली, ऑटोक्रेट डिक्टेटर. ठीक है, सो दीज टाइप ऑफ ट्राइड्स विच कैन बी इजिली एसोसिएटेड विद द इंडिविजुअल्स पर्सनैलिटी मोस्ट ऑफ द टाइम दैट इज टर्म्ड एज कार्डिनल ट्राइड्स. सो द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज कार्डिनल. ओके, देन देयर आर अदर टू टाइप्स, वन इज सेंट्रल. ये आप किसी से रिलेट तो कर सकते हो बट नॉट इन एवरी, नॉट एवरी टाइम. लाइक दीज आर सब टाइप्स ऑफ ट्राइड इंडिविजुअल है. अब एडॉल्फ हिटलर इतना बड़ा डिक्टेटर था, सब ठीक है, बट डिक्टेटर होने के लिए भी एक इंटेलिजेंस तो चाहिए. बिल्कुल जमीन से नीचे से ऊपर से गया, ही वॉज अ वेरी गुड ऑरेटर, बोलने में बहुत अच्छा था, तभी तो ही रीच देयर. बट वेन दैट ऑरेटर स्किल्स कम एट अ वन पर्टिकुलर सिचुएशन, सो वेन दैट योर पर्टिकुलर टाइप ऑफ ट्राइड कम्स इन अ पर्टिकुलर सिचुएशन, दैट इज योर कम्स अंडर सेकेंडरी ट्राइड. ठीक है, so first is are the worst is cardinal traits are the most strongest one, ye easily aap kisi ki personality se relate kar sakte ho. Then uske niche aate hai central traits, veer sir intelligent hai, so ye veer sir ke liye aap cardinal samajh rahe ho ya central. Okay, jokes apart, then secondary, ab ye bhi ho sakta hai veer sir intelligent hai because wo is sir mein is session mein hai, this is situational, iske baad aap veer sir ko shayad na yaad rakho. So, situation, secondary triad भी हो सकता है. ठीक है, so, ये तीन triads है, तीन keywords है, याद रखना, this is related to triad theory, another important theory related to triad approach, बहुत सारे important theories cover की है, great man than this, and there are other models which we also covered, so याद रखना, let's move on to the next question. अवधेश एक मिनट यार, अभी आपका डाउट लेता हूं, लेट्स अदर अटेम्प्ट द क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग्स आर क्वालिटीज ऑफ एन इफेक्टिव लीडर, इज इट टास्क ओरिएंटेड, इज ही रिलेशनशिप ओरिएंटेड, इज इट बोथ टास्क एंड रिलेशनशिप ओरिएंटेड, और इज इट ही इज सेल्फ सेंटर्ड. अगर देखो कोई भी सेल्फ सेंटर्ड होगा तो कभी भी इफेक्टिव नहीं हो सकता, दैट्स अ ट्रू वर्ड. एंड इफेक्टिव क्या, इफेक्टिव सिंपल यार, अगर देखो इन वर्ड्स को बहुत सिंपल रखा करो, सिंपल इंग्लिश. लाइक इफेक्टिव क्या होता है, इफ आई एम कमिंग हियर एंड डिलीवरिंग अ लेक्चर एंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कन्वे टू यू, मैं जो भी आपसे कहना चाहता हूं वो आपको कन्वे हो रहा है कि नहीं आ रहा, हो रहा, सो दैट शोज माई इफेक्टिवनेस. ओके, आई नीड टू बी टास्क ओरिएंटेड, मुझको ये पीपीटी जल्दी से जल्दी करनी है, बिकॉज आपके भी एक टाइम बाउंड मैनर में आप चाहते हैं कि इसको जल्दी से खत्म कर दें. देन आई ऑल्सो नीड टू बी रिलेशनशिप ओरिएंटेड, कि भैया बच्चों को समझ में आना तो चाहिए, तभी तो इफेक्टिवनेस आएगी मेरे अंदर, तभी तो जो मैं आपसे कहना चाहता हूं, जिस पर्पस से मैं क्वेश्चंस लेके आया हूं, वो आपको कन्वे हुआ कि नहीं हुआ, आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग आई कि नहीं आई, ओनली देन आई विल बी इफेक्टिव. सो आई नीड टू बी टास्क एज वेल एज रिलेशनशिप ओरिएंटेड, सो दैट्स व्हाई द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज सी, आई कांट बी सेल्फिश और सेल्फ सेंटर्ड. ठीक है, सो दिस इज इफेक्टिव एज वेल एज
the characteristics of that. So guys, अभी किसी ने पूछा था क्या ये sufficient है? Sufficient तो देखो कभी कुछ नहीं होता है, मुझे भी नहीं पता, क्योंकि पेपर अगर मैं बनाने बैठूं तो हो सकता है इस तरह के क्वेश्चन पूछूं, पेपर हो सकता है जो सेबी में बंदा बैठा है वो कुछ और ही। PFRT का अगर आप पेपर देखो तो 6 क्वेश्चन बहुत इजी थे, बट एक क्वेश्चन टफ आया तो सबको लग रहा है पेपर बहुत टफ था, ठीक है, क्योंकि वो मैस्लो एक्सटेंडेड थ्योरी से रिलेटेड था जो मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताई है। सो अगर इस तरह का एक आध क्वेश्चन आया तो यू कैन नॉट कि भैया सर ने पढ़ाया नहीं, सर ने बेसिक एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, ट्रस्ट मी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो भी था आपके लिए वो मैंने अभी तक कवर कर दिया है। आप अपने सिलेबस से मैच कर लो, इफेक्टिव इनइफेक्टिव लीडर जो भी है डेफिनेशन सिलेबस टैग से कंप्लीटली मैचिंग है, मोटिवेशन लीडरशिप कंप्लीट। अब हम आगे बढ़ेंगे कम्युनिकेशन पे, कम्युनिकेशन के बाद कल जो हमारा सेशन होगा दैट विल कवर 1 or 2 क्वेश्चंस ऑन कम्युनिकेशन एंड मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस विल बी ऑन जनरल मैनेजमेंट एंड योर HRD। सो उसके बाद मैनेजमेंट खत्म। सो लास्ट सेक्शन में क्या करेंगे, लास्ट पार्ट जो होगा हमारा विल कवर सम PYQ। सो लेट्स मूव ऑन। सो गाइज, स्टार्टिंग विद द कम्युनिकेशन, मोटिवेशन लीडरशिप बेसिक टू एन एडवांस लेवल खत्म हो गया। आप देखो 100% गारंटी नहीं दे सकता, अगर बेसिक समझ जाओगे तो इजिली 3-4 या आई थिंक अगर मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चन अगर मेरा लग अच्छा हुआ या आपका लग अच्छा हुआ तो यू कैन इजिली अटेम्प्ट ऑल द क्वेश्चंस ऑफ मैनेजमेंट। इससे ज्यादा तो देखो इतने कम टाइम में आई डोंट थिंक इट्स फिजिबल टू डिलीवर ईच एंड एवरीथिंग। सॉरी यार, कम्युनिकेशन इज अ प्रोसेस रेफर्स टू द स्टेप्स थ्रू विच कम्युनिकेशन टेक्स प्लेस बिटवीन द सेंडर एंड द रिसीवर। व्हाट इज द फाइनल स्टेप? सो देयर आर डिफरेंट स्टेप्स इन द प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन। सो बेसिक डेफिनेशन मैंने आपको दे दी, नाउ आई विल टेल यू व्हाट आर द डिफरेंट स्टेप्स इन कम्युनिकेशन। कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है कम्युनिकेशन, डेली लाइफ में जो करते हैं वही है, ठीक है, लेकिन देयर आर सर्टेन कीवर्ड्स विच यू नीड टू रिमेंबर। नेहा, इन क्वेश्चन में सारा कवर किया, देखो व्हाट आई डिड, आई ट्राइड टू कवर द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट फॉर यू एंड आई ट्राइड टू कवर मैक्सिमम, ठीक है। मोटिवेशन आई डोंट थिंक इससे बाहर आना चाहिए, लीडरशिप आई ट्राइड टू कवर मैक्सिमम, जो इतने भी इंपॉर्टेंट मॉडल्स स्टाइल्स हो सकते थे आई ट्राइड टू कवर इट, ठीक है। लेकिन 2 घंटे में आप सोच रहे हो कि एंटायर मैं मैनेजमेंट पूरा करा दूंगा तो इट्स नॉट दैट फिजिबल, इंपॉर्टेंट इज कवर्ड, ठीक है। तो यहां क्या है, हाँ ये जो आपको क्वेश्चन भी दिए ना, आप उन क्वेश्चंस की लैंग्वेज दे आर डिलीवर्ड टू यू एज ए कंसेप्ट नोट्स, दे आर जस्ट नॉट द क्वेश्चंस। सी दिस इज द डेफिनेशन ऑफ कम्युनिकेशन। ऐसे जो पुराने क्वेश्चंस थे ना उनमें क्वेश्चंस में ही बहुत सारे कंसेप्ट नोट्स दिए हैं, क्वेश्चन तो सिर्फ इतना होता है व्हाट इज द फाइनल स्टेप इन द प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन, क्वेश्चन यही है बस, बट ऊपर क्या है इतनी कहानी, दैट इज अ कंसेप्ट नोट दैट इज बीइंग प्रोवाइडेड टू यू सो दैट यू कैन रिवाइज अंडरस्टैंड द कंसेप्ट इन अ मच बेटर वे। So guys, there are different steps in the process of communication. First is developing the idea. आप दिमाग में कुछ सोचते हैं, उसको encode करते हैं, encode करने के बाद उस message को आप लिखते हैं, like आपको किसी को letter लिखना है, आपने सोचा कि मैं अपने दोस्त को, अच्छे दोस्त को, दोस्त को एक letter लिखता हूं, ठीक है, कोई अच्छा सा प्यार भरा letter. So this is what developing the idea. Then encoding. एनकोडिंग मीन्स मैं उस लेटर को किस भाषा में लिखूंगा, वैसे तो प्यार की कोई भाषा नहीं होती बट किस भाषा में लिखूंगा, देन मैंने उस लेटर को नोट डाउन कर दिया, देन उसको पोस्ट कर दिया। सो एनकोडिंग इज प्रेजेंटिंग योर आइडिया इन ए प्रेजेंटेबल फॉर्म, देन सेलेक्टिंग द मीडियम, लेटर हमने कर लिया था सेलेक्ट, देन उसको ट्रांसमिट कर दिया, देन जो आपका दोस्त, अच्छा दोस्त, उसने वो रिसीव किया, लेकिन आपने जो लेटर लिखा था वो लिखा था आपने इंग्लिश में, और आपका प्यारा दोस्त हो सकता है इंडिया से ना हो यार, बाहर से हो, तो वो उसको एनकोड ही नहीं कर पा रहा, हो सकता है ही मे बी अ रशियन, सो वो उसको एनकोड ही नहीं कर पा रहा, दैट मींस वो उसको, सॉरी नॉट एनकोड, वो उसको डीकोड नहीं कर पा रहा, डीकोड मींस समझ नहीं पा रहा। सो दिस इज वन मोर स्टेप, जब उसको समझ नहीं आएगा व्हाट ही विल डू, ही विल प्रोवाइड फीडबैक कि भैया मुझको कुछ समझ नहीं आया, ठीक है, वो अपनी भाषा में कुछ बोलेगा। सो दैट इज द लास्ट स्टेप ऑफ कम्युनिकेशन, एनकोडिंग, मैसेजिंग, सेलेक्टिंग द मीडियम, देन ट्रांसमिशन ऑफ मैसेज, देन
रिसीविंग ऑफ द मैसेज एट द रिसीवर्स एंड डिकोडिंग इट एंड द लास्ट इज फीडबैक. बहुत ज्यादा याद मत रखो, सिंपल रखो इसको. एनकोड किया, मैसेज डिलीवर किया, डिकोड किया, फीडबैक दिया, कहानी खत्म. प्यारे दोस्त सब समझ में आ गया, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. यार अच्छा ना रट्टा मार के आए हो क्या सबके सब? कॉपी पेस्ट तो नहीं कर रहे? देखो चीटिंग नहीं चलेगी कि एक का आंसर सी दे दिया तो बस सारे सर्किल सी सी सी. ओके सी ओके. तो देखो ऐसा नहीं करना चाहिए, कॉपी पेस्ट तो नहीं मार रहे, कंसेप्ट समझो. सो जब आप एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं ना, तो दैट इज अ टाइप ऑफ सर्किट दैट इज क्रिएटेड. अगर आप ग्रुप में बैठे हैं तो एक सर्किट सा क्रिएट हो जाता है. लाइक अब क्या है देखो हंसो मत, बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है हंसने की, सेशन पे ध्यान दो, पढ़ाई बहुत इंपॉर्टेंट है. जलज को बहुत मजा आ रहा है, ठीक है. एंड गाइस देयर इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, जो हमारे क्वेश्चंस हैं, जो क्वालिटी है, दैट इज वन ऑफ दिस क्वालिटी इज ड्यू टू अ पर्सन ऑल्सो नेम्ड एज जलज, जलज नागपाल. ओके सो उनके लिए थोड़ी सी तालियां हो जाए. आप सभी के बीच में हमारे जलज नागपाल, ठीक है. तो क्वेश्चंस की क्वालिटी उनकी है. नाउ कमिंग बैक टू द क्वेश्चन, ठीक है. तो वो सर्किट क्या होता है? सर्किट बेसिकली द प्रोसेस जो आप, मतलब एक सिंपल लाइन है कि आप किसके बीच में आप इंटरेक्ट कर रहे हैं. सो देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सर्किट्स दैट वी स्टडी राइट नाउ. ओके आंसर टू दिस क्वेश्चन इज सर्किल. लेकिन कैसे? पहले प्रोसेस समझ लो, आंसर बाद में. सो देयर आर डिफरेंट टाइप ऑफ सर्किट्स. एक चेन होता है. चेन में क्या हुआ, मैंने एक इंफॉर्मेशन दी निलेश को, निलेश ने प्रीति को, प्रीति ने अक्षय को, अक्षय ने जलज को, जलज को शुभांशी. तो ये एक चेन आगे चलती जा रही है. आपने वो मैनेजमेंट में या कॉलेज या स्कूल टाइम में बहुत देखा होगा कि आप एक टेस्ट सा करते हैं कि कान में किसी के बोलो, फिर वो आगे बोलेगा, वो आगे बोलेगा, दैट इज अ चेन, ठीक है. देन व्हाट इज अ सर्किल? सर्किल में क्या होता है, यू कैन पास द इंफॉर्मेशन टू द पर्सन सिटिंग एडजॉइंट टू यू, एडजेसेंट, सॉरी नॉट एडजॉइंट, गलती होती है यार कभी कभी. सो एडजेसेंट जो बैठे हैं, केवल आप उन्हें ही इंफॉर्मेशन पास ऑन कर सकते हो, ठीक है. सो दिस इज व्हाई द रीजन इज, द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज सर्किल. देन अदर इज स्टार. स्टार में क्या है, जिसको जो बोलना है वो बोलो. मैं सबसे बोल रहा हूं इस समय, स्टार है, लेकिन मेरे से कोई नहीं बोल पा रहा, आप बस आपस में वहां कमेंट कर रहे हो. सो दैट इज नॉट ए स्टार. स्टार मीन्स यू ऑल्सो हैव एन अप्रोच टूवर्ड्स मी वर्बल, मतलब जो भी कम्युनिकेशन कर रहे हैं वैसे तो आप कमेंट कर ही रहे हो, दैट कैन ऑल्सो बी इक्वेटेड विद स्टार. बट अगर मीडियम भी सेम हो देन इट विल बी बेटर. देन व्हील. व्हील में क्या होता है, आपको स्पोक, आप सिंपल व्हील देखो, साइकिल का पहिया, स्पोक उसमें जुड़े रहते हैं. सो इंफॉर्मेशन सब तरफ से आती है टूवर्ड्स द सेंटर. स्पोक एंड हब, ये एग्जाम्पल याद रखना, बहुत सिंपल है. दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ व्हील. वाई इन्वर्टेड पैटर्न एंड देन देयर इज इन्वर्टेड वी पैटर्न. एक पर्टिकुलर पैटर्न आप फॉलो करते हैं, उसके अकॉर्डिंग इंफॉर्मेशन आपसे शेयर होती है. लाइक ऊपर से दो सीईओ है कंपनी के, वहां से इंफॉर्मेशन आई ए को, ए को बी से, बी से सी को. दिस इज वाई पैटर्न, ठीक है. या इसको नीचे से भी ले जा सकते हैं. तो ये पैटर्न्स आप सिंपल याद रखना. व्हील एंड स्टार में क्या डिफरेंस है? व्हील देखो, व्हील में इंफॉर्मेशन यहां आ रही है, बट स्टार में कोई, मतलब बेसिकली स्टार में कोई भी किसी से इंटरेक्ट कर सकता है. ये फ्लो जो है वो स्टार हो जाएगा अगर इसको सबको मैं जोड़ दूं, ठीक है. बट इन द व्हील देयर इज कंस्ट्रेंट, इंफॉर्मेशन इज ओनली कमिंग एट द सेंटर, ठीक है. So these are the important circuits. सबके नाम याद कर लो, पैटर्न याद कर लो, क्वेश्चन आ सकता है, किस्मत अच्छी हुई तो. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो जल्दी से.
चलो टाइम हो गया, टाइम हो गया, जल्दी शाबाश, फास्ट फॉरवर्ड. सॉरी, यू ऑल आर सेइंग डी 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 स्टार स्टार स्टार, तो उसका रीजन समझ में आ गया ना, क्योंकि कोई किसी से भी इंफॉर्मेशन शेयर कर सकता है, कोई कंस्ट्रेंट नहीं है. जैसे व्हील में सेंटर में आके बताना है, जो बॉस है बस उसको ही बताएंगे और किसी को नहीं, चुगली नहीं करनी, ठीक है. बट स्टार में क्या है, जम के चुगली करेंगे, ठीक है. चलो लेट्स मूव ऑन, तो इसमें बहुत ज्यादा एक्सप्लेन करने का नहीं है, पैटर्न पहले ही मैंने एक्सप्लेन कर दिया है. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट. अभी कोई कह रहा था पीडीएफ मिलेगी, हाँ पीडीएफ मिलेगी 8 बजे, 8 बजे आपके टेलीग्राम ग्रुप में ऑटोमेटिकली पीडीएफ आ जाएगी कल के लिए. आई एम रियली सॉरी जो आपको डिले फेस करना पड़ा, ठीक है. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. बी नहीं होगा आंसर, खुशी. So guys, in the same regard, a business plan, customer पूरी कहानी नहीं पढ़ रहा, ये जो types of information जैसे आप share कर रहे हैं, what that channel of communication means, that is a formal, informal, grapevine, semi-formal or semi-informal, semi ये कुछ नहीं कहानी है सिर्फ. Basically what is a formal communication? Right now I am here. नहीं यार ये नहीं, अच्छा सा example लेते हैं. आपके एक प्रिय मित्र हैं, आप उनसे कहते हैं जस्ट चलते फिरते यार मेरी बर्थडे पार्टी में आ जाना. तो आपके मित्र भी यार हमेशा, मतलब ये थोड़ी ना उनकी भी अपनी सेल्फ रेस्पेक्ट होती है कि राह चलते मेरे को बोल दिया, मैं ऐसे थोड़ी ना आ जाऊंगा. सो दैट इज इनफॉर्मल कम्युनिकेशन. लेकिन आपने क्या किया, आपने एक बहुत सुंदर सा कार्ड बनाया स्पेशल, उस पर पूरे दिल विल बना के एकदम एक्सप्लेन किया कि यार मेरी बर्थडे पार्टी है, जितने बजे है, ये लोकेशन है, यहां आना है, और वो कार्ड आप घर जाके दे के आए. दैट इज अ प्रॉपर फॉर्मल कम्युनिकेशन, ठीक है. देखो इस पर बड़ा मजा आएगा सबको. हाँ प्यार भरी बातें बहुत अच्छे से समझ में आती हैं, ठीक है. ग्रेपवाइन, ग्रेपवाइन अभी आगे बताऊंगा, वैसे अभी बता देता हूं. ग्रेपवाइन क्या होता है, चुगली, चुगली मतलब इससे बेटर वर्ड नहीं है, रूमर्स फैलाना. अभी मतलब जो ये टेलीग्राम कह रहा है, टेलीग्राम इज अ वेरी गुड चैनल, बट जो अपने ट्विटर है क्या करता है, चुगली करता है, रूमर्स फैलाते हैं. वहां कोई भी आएगा कुछ भी चेप देगा और वो उसे रीट्वीट होने चालू हो जाएंगे. दैट इज ग्रेपवाइन, कहीं से कुछ भी चालू हो गया, ठीक है. मिंटू आप क्या कह रहे हैं, आपकी क्लास के पीडीएफ ऑफिशियल चैनल पर मिलेंगे तो फॉर्मल हुआ. हाँ फॉर्मल है, बिकॉज यार मैं राइट नाउ व्हाट एवर आई एम सेइंग इट्स एन ऑफिशियल कम्युनिकेशन बाय द एंड ऑफ एडुटेक. इट इज नॉट द पर्सनल फीलिंग्स ऑफ वीर. आई एम या पर्सन डिलीवरिंग इज वीर, बट फ्रॉम वेयर ही इज डिलीवरिंग, ही इज डिलीवरिंग फ्रॉम द ऑफिशियल एडुटेक चैनल. सो दिस इज अ फॉर्मल कम्युनिकेशन, ठीक है. आपको जो कंटेंट पढ़ा रहा हूं, अगर कोई गलती होती है, सपोज मैं कह देता हूं कि यार फॉर्मल ऐसे होता है इनफॉर्मल ऐसे, तो वो जो गलती हुई वो बिकॉज आई एम डिलीवरिंग इट फ्रॉम द प्लेटफॉर्म ऑफ माय कंपनी. सो इट इज द फॉल्ट ऑफ कंपनी, नॉट वीर सर. वीर सर बच जाएंगे, ठीक है. सो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन फॉर्मल एंड इनफॉर्मल. चलो नेक्स्ट, यार बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट कर लिया हमने, बहुत जल्दी जल्दी खत्म करने. ओ माय गॉड, एक घंटे से ज्यादा लग गया. कहानी है पूरी, बाद में देख लेना, पूरा एक्सप्लेन किया अच्छे से. अरे वो सेमी यार जबरदस्ती ऐड किए थे, कुछ नहीं है. So guys, what is the direction of communication when information exchange takes place between people who are working at the same level interact. Pupils who are working at the same level interact with those working at higher or lower level. ये डायग्राम समझ में आया क्या? लैंग्वेज, थोड़ा रीजनिंग डालते हैं क्वेश्चन में, मजा आएगा. तो वही किया यहाँ पे और कुछ नहीं. कंफ्यूज कौन है लेटर वाला, पकड़ा गया, मुंह धोके नहीं आया बेटा, क्यों आ रही की तैयारी करो. इट इज डायगनल. दोज हु आर वर्किंग एट द सेम लेवल कम्युनिकेटिंग द इंफॉर्मेशन टू हायर और लोअर लेवल, ठीक है. सो इट इज डायगनल. कंफ्यूज हो गया मेरा बच्चा, गलती है, ऐसी उठ के आ गए हम. देखो
झलक सर ने बहुत अच्छे डायग्राम बनाए हैं। देखो व्हाट इज डाउनवर्ड, आपके सुपीरियर से डायरेक्ट इंफॉर्मेशन आई आपके पास, ओके, लाइक आई एम ए टीचर राइट नाउ, टीचर यू नो हायर ऑन द अथॉरिटी, आप स्टूडेंट लोअर ऑन द अथॉरिटी, सो व्हाट आई एम राइट नाउ से डिलीवरिंग द कंटेंट टू यू, इट इज डाउनवर्ड कम्युनिकेशन। Your answers, the feedback that has been given by you at the lower authority, you are communicating your answers to me. That is upward communication. ठीक है, ये हो गया। Then ये तो दो लोगों का हुआ, बाकी अगर आप directly मतलब आप लोग आपस में ना बात करके एक higher order या फिर lower order में बात करें, so that is diagonal. So कुछ नहीं है, direction is simple. डायरेक्शन में, इसके डायरेक्शन में ये कुछ नहीं, वर्ड्स समझ लो। और लेटरल क्या होता है, लेटरल होता है हॉरिजॉन्टल, ठीक है, सेम लेवल पे। मैं अपने किसी कलीग से कम्युनिकेट करूं, दैट इज लेटरल कम्युनिकेशन। मैं अपने बॉस से करूं, दैट इज अपवर्ड। मैं अपने जूनियर से करूं, दैट इज डाउनवर्ड, ठीक है। सो मूविंग ऑन टू द क्वेश्चन नंबर 48, 55 तक जाना है, जल्दी जल्दी करो। नहीं माफी नहीं है, आप पे अदालत चलेगी, आप लेट कैसे आए, सजा मिलेगी। क्या सब पढ़ के आए हो क्या? मुझे तो डाउट था यार, यहाँ पे तो बच्चे कहेंगे सर ये क्वेश्चन कहाँ से, यानी कि तैयारी बहुत जबरदस्त है, फिर खाओ मैं खाए यार। हाँ देखो डोंट नो आया ना, देखो इस तरह का क्वेश्चन अगर, हाँ मुझे चाहिए थे डोंट नो वाले बच्चे, ये क्वेश्चन मैंने डाला इसलिए था। बाकी क्वेश्चन तो देखो सिंपल है, अपवर्ड डाउनवर्ड वर्ड समझो और क्वेश्चन अटेम्प्ट करो। लेकिन वहां अगर कोई क्वेश्चन आ जाता है कि जो इस तरह का हो, जो आपने सुना ही नहीं कि चैनल की रिचनेस होती क्या है, तो वहां उस क्वेश्चन को क्या करना है, नमस्ते टाटा बाय बाय, दूसरे क्वेश्चन को देखो। एक या दो क्वेश्चन आपको ऐसा मिलेगा जो आपको लगेगा कि इट इज आउट ऑफ कंटेक्स्ट, कहीं से मतलब सिलेबस के बाहर से कुछ पूछ लिया उन्होंने। टेंशन मत लेना, बेफिक्र होके जाओ, मस्त। वैसे यहां सबको पता था रिचनेस, ठीक है, बाकी जो ऑप्शन है वो सर के बनाए हुए हैं। द राइट आइडिया इज आई वॉन्ट टू टेल यू अबाउट द चैनल रिचनेस बिकॉज इट इज एन इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ कम्युनिकेशन एंड इट कैन बी आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन, ठीक है। लेकिन माय डियर फ्रेंड, पुटिंग दिस क्वेश्चन हियर इज कि आपको अगर कोई लगता है कि आउट ऑफ कंटेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है तो उसको छोड़ो, आगे बढ़ो, ठीक है। इजी क्वेश्चंस मिलेंगे डेफिनेटली, 3-4 बहुत इजी क्वेश्चंस मिलेंगे, और मैनेजमेंट में सेबी में बहुत कोई टफ नहीं पूछता, ठीक है। चैनल रिचनेस इज डेफिनेशन इज गिवन, अब यार इसको मैं क्या एक्सप्लेन करूं, बहुत सिंपल है। कितनी अच्छी क्वालिटी से आप डिलीवर कर सकते हैं, लाइक सौरभ को अगर डिलीवर कर रहे हैं, ऑडियो आपकी क्लियर है, सब कुछ मजा आ रहा है, कंटेंट आपका क्लियर है, सो इट इज द रिचनेस, चैनल्स रिचनेस। अभी कोई कह रहा था सर वीडियो ब्लर है, दिख नहीं रहा, सो देयर वाज अ प्रॉब्लम इन द चैनल, ओके। इससे अच्छा एग्जांपल याद नहीं दे सकता, आगे बढ़ो। क्वेश्चन नंबर 49, जल्दी से हाफ सेंचुरी। देखो अच्छा क्वेश्चन है, दिल से बनाया हुआ, ताकि जो जूनियर है दे कैन फील कंफर्टेबल एंड दे कैन कम्युनिकेट डायरेक्टली टू देयर बॉसेस, सो आप ऊपर अपनी इंफॉर्मेशन आसानी से पहुंचा सके। दैट इज वाई राइट नाउ कंपनीज आर हैविंग एन ओपन डोर पॉलिसी, ठीक है, दरवाजा खुला है, कभी भी आ जाओ, वैसे तो डोर ही नहीं होता, दैट्स व्हाई ये इसको ओपन डोर बोला जाता है। बॉस के केबिन में कोई डोर नहीं होता, हो सकता है आपका बॉस आपके बराबर में ही बैठा हो, तो सीधे सीधे बोला बॉस, हो गया, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन 50, अभी ग्रेपवाइन के बारे में बताया था, गलती मत करना।
So guys, grapevine communication is an informal or unofficial communication. So grapevine के जितने भी other names हैं, वो भी याद रखना. It has no direction as it can happen in any direction and between people at any level in which grapevine communication network an employee spread the information with some selected other employees. So, is it single strand, group strand, probability, cluster? अगर आपको ये पता है तो ही आप attempt कर पाएंगे, otherwise नहीं. तो there will be some questions which will cover the technical aspects. अगर उन terminologies का आपको meaning पता है. That's why guys, इन sessions में मैंने क्या किया, I tried to cover maximum keywords. देखो उससे ज्यादा keywords I don't think किसी भी एक book में आपको मिलेंगे इतने अच्छे से easily. तो आपके keywords तो I will try to cover almost in entirety. But देखो अभी still there is a constraint of time जिसकी वजह से I am trying to cover maximum. तो आपका phase one तो हो जाना चाहिए easily, phase two भी अच्छा हो जाना चाहिए यार. देखो I cannot guarantee you each and everything. ठीक है. So is it a single strand? Single strand क्या होता है? चलो इन patterns को थोड़ा सा देख लेते हैं. पहले patterns देख लेते हैं. Answer तो D है. ठीक है. Patterns क्या हैं ये? जिसको नहीं पता वो देखो ध्यान से. देखो single strand क्या हुआ? इंफॉर्मेशन आपने एक को दी उसने आगे दी, लाइक लीनियर सिंपल चेन टाइप. देन गॉसिप चेन क्या होता है? ग्रुप में बैठे थे, कहानी चल रही है, इस समय क्या हो रहा है, एक तरह से गॉसिप हो रही है. जब सर क्वेश्चन नहीं कराते और आपसे बातें करते हैं, सो आप सब 100 लोग सुन रहे हैं और आपके पास ये इंफॉर्मेशन जा रही है, दैट इज गॉसिप चेन. इस समय जो मैं प्रवचन दे रहा हूं क्वेश्चन को छोड़ के, दैट इज गॉसिप चेन. ठीक है. लेकिन जब क्वेश्चन करा रहा हूं वो नहीं है. That is not a part of grapevine because that is a formal communication. दो मैं यहां पे जो भी दे रहा हूं वो एक formal communication है, but मजाक के तौर पे अगर ले, जब मैं आपसे मजाक कर रहा हूं, that is a gossiping और आप सबको एक साथ ही मिल रही है information. ठीक है. So that is what gossip is. Then probability. Probability क्या होता है? आप मतलब वो होता है ना एक हरी राम नाई की, बस उस तक पहुंचा दो. आपको अगर suppose गांव में कोई information पहुंचानी है तो आप क्या करते हैं, आप एक प्रोबेबिलिटी रखते हैं कि मन में कि अगर मैंने इसको बता दिया ना ये पूरे गांव को बता देगा. तो आपका एक हरिराम नाई जो होगा उसको आपने बता दिया, उसके एक और हरिराम नाई होगा जो प्रोबेबिलिटी मतलब आपके दिमाग में था कि मुझको गांव में इंफॉर्मेशन पहुंचनी है तो प्रोबेबिलिटी किसको बता दूं, इसको बता दूं या आगे सबको बता देगा. उसके मन में भी कोई ना कोई प्रोबेबिलिटी होगी कि मैं इसको बता दूं तो आगे बता देगा. सो दैट इज व्हाट प्रोबेबिलिटी थिंग इज. एंड देन लास्ट इज क्लस्टर. क्लस्टर क्या होता है? आप अपने फ्यू चोजन के साथ, आप मतलब जैसे आपके कोई अच्छे दोस्त हो, अच्छे दोस्तों के साथ आप जो शेयर करते हैं इंफॉर्मेशन, दैट इज क्लस्टर बेस्ड. अब जरूरी नहीं है कि आपके जो अच्छे दोस्त हैं उनके आप अच्छे दोस्त हो सकता है उनका कोई और अच्छा दोस्त हो. लाइक ए ने सोचा डी उसके अच्छे दोस्त है, लेकिन या अच्छा दोस्त है सॉरी यार, बट डी तो सोचता है कि जी अच्छा दोस्त है. ठीक है. लेकिन आई होप यू अंडरस्टैंड. ठीक है. जो आपने क्लोज फ्यू इंपॉर्टेंट पर्सन से जो आप इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, जिन पे आप ट्रस्ट करते हैं, दैट इज क्लस्टर बेस्ड. वो अपने क्लस्टर अपने प्रेफर्ड पर्सन से वो इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं. ठीक है. और बोलते हैं किसी को मत बताना. ओके. ठीक है. लेट मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस. 51 शगुन के 51 रुपए हमारे पूरे हो गए. सो हाफ ऑफ द मैराथन वी हैव रीच्ड हियर. ठीक है. अटेम्प्ट करो फिर थोड़ी सी मजे करेंगे, ज्यादा मजे नहीं करेंगे, बहुत टाइम हो गया है. In the field of communication, verbal communication can take place through which of the following mode of communication? Sir, आपकी हंसी डरावनी है. वाह, ये देखो क्या बढ़िया स्टूडेंट है यार, मतलब मुंह पे बेइज्जती कर रहे हो. ठीक है, ऐसी बात नहीं है, सर के भी बहुत अच्छे दोस्त है, उनको हंसी बहुत पसंद है. So coming to the question again, so you need to be aware of what is a verbal communication. अगर मैं आपको ये जो ओरली कंटेंट डिलीवर कर रहा हूं, इज इट अ वर्बल कम्युनिकेशन? यस. मैं आपको कुछ रिटन में देता हूं, लाइक मैं प्रोवाइडिंग यू द पीडीएफ, तो वो एक रिटन कम्युनिकेशन हो गया कि ये पढ़ लो. सो बोथ ऑफ दीज आर पार्ट ऑफ वर्बल कम्युनिकेशन. तो ये हैप्टिक क्या है, बॉडी पोस्चर्स क्या है,
अरे नो वरीज यार, टेंशन नहीं, क्वेश्चन पे ध्यान दो, ठीक है। हैप्टिक क्या है? हैप्टिक मींस यू ट्राई टू स्टडी थ्रू योर हैंड जेस्चर्स, यू ट्राई टू अंडरस्टैंड थिंग्स। लाइक देयर आर स्पेशल पीपल्स, स्पेशली एबल्ड पीपल्स जो होते हैं वो आप उनको देखो, दे हैव मतलब वेरी गुड अंडरस्टैंडिंग ऑफ द थिंग्स बाय टच। दे कैन इजीली टेल कि भैया ये इसका हाथ है, ये क्या इसका हाथ है। सो दैट इज हैप्टिक, ठीक है। बॉडी पोस्चर्स, ठीक है, ये बॉडी पोस्चर, ठीक है, मैं ही करा सकता हूं, ठीक है। दैट इज बॉडी पोस्चर, मतलब इट शोज माई कॉन्फिडेंस। सो बट दीज आर पार्ट ऑफ नॉन वर्बल, हम या तो लिख के या बोल के नहीं बता रहे। सो दिस इज वॉट ऑल अबाउट द वर्बल कम्युनिकेशन। सो गाइज, द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज ई, ईदर वर्बल और ओरल, ठीक है। कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन इज यूजुअली अंडरस्टूड एज अ प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन। या जल्दी से करो यार इसको, non-verbal communication is usually understood as the process of communication through sending and receiving wordless messages. Wordless. So words का आप use कर रहे हैं तो it's verbal. Words का use नहीं कर रहे हैं तो it's non-verbal. So guys, आपको जो इनकी definition है वो भी मैं साथ में दे रहा हूं, ठीक है। So ये concept notes भी questions में मिल रहे हैं, इस चीज को मैं बार बार बता रहा हूँ, questions के concept notes भी मिल रहे हैं। Identify the types of non-verbal communication where a sender uses factors such as tone of voice, loudness, inflection and high pitch. Okay, ये तो अपनी characteristic होगी, नहीं यार अपनी नहीं है। So you need to understand what is paralinguistic, vocalistic, prosodic, paralanguage, all of the above. क्या आपको ये पता है? What are these paralinguistic things? Actually क्या है ये? इसी चीज के different we can say these are different terminologies related to the paralinguistic factor. इनके लिए हम वोकेलिक, लाइक मैं आपको लगता है सर एनर्जेटिक है, क्यों लगता है? बिकॉज सर आपको वॉइस मॉड्यूलेशन से सिखा रहे हैं, मतलब जो मेरा कम्युनिकेशन है इट्स नॉट लाइक दिस, आई एम नॉट कम्युनिकेटिंग, आई होप यू कैन अंडरस्टैंड। मेरी पिच हाई होती है, लो होती है, वॉट आई एम डूइंग, दीज आर आई एम ट्राइंग टू मेक यू फील बेटर, आई एम ट्राइंग टू कम्युनिकेट इन एन इफेक्टिव मैनर थ्रू यूजिंग पैरालिंग्विस्टिक वेज, by modulating my voice, reaching at a high pitch, reaching at a low pitch, ठीक है? This is what I am doing. I am, यार बता तो दिया यार, भूल गया मैं भी, ठीक है? So इसके ही चार name हैं ये, ठीक है? जो सर चिल्लाते हैं ना, यार prosodic कुछ नहीं है, इसी के चार नाम हैं, paralinguistic, vocalic, प्रोसोडिक। अब इसका देखो बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, जब कोई हमारी सुनता नहीं ना, जब हम छोटे बच्चे थे तो मम्मी, मतलब मैं सबसे छोटा था तो मेरी सुनते ना कोई यार, तो मैं क्या करता था, मैं चिल्लाना शुरू कर देता था, मम्मी मम्मी ये देखो ऐसा नहीं था मैं, बट जस्ट गिविंग एग्जाम्पल। सो वॉट आई एम ट्राइंग टू डू, आई एम ट्राइंग टू मेक देम अंडरस्टैंड दैट आई वॉन्ट टू कम्युनिकेट समथिंग टू देम, ठीक है। कम्युनिकेशन तो मैं नॉर्मली भी कर सकता हूं, बट व्हेन मैं चिल्लाता हूं, मैं वॉइस मॉड्यूलेट करता हूं, व्हाट आई एम डूइंग, आई एम ट्राइंग टू गेट योर अटेंशन, कि आप मेरे मैसेज को अच्छे से समझो। सो दिस इज व्हाट पैरालिंग्विस्टिक फैक्टर्स, और बेसिकली इट्स योर टोन ऑफ वॉइस। इसके अलग अलग नाम है, वोकलिस्टिक, प्रोसोडिक और पैरालैंग्वेज, ठीक है, याद रखना चारों टर्मोलॉजीज। मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन 53, बस दो क्वेश्चन और है फिर रैप अप करते हैं। हाँ, किसी के कोई भी डाउट हो तो वो अपने वो रुक जाना थोड़े से, बाकी क्वेश्चंस खत्म करते हैं जल्दी। सो यू ऑल आर अवेयर ऑफ दीज टर्मोलॉजीज गाइस। कम्युनिकेशन में या तो बहुत बेसिक सा क्वेश्चन आएगा जिसको आप रियल लाइफ से कर देंगे इजिली, या फिर वो कोई टर्मोलॉजी यूज कर लेंगे लाइक दिस that I have highlighted here, occlusence. What do you mean by this? समझ में आ रहा ना? This. तो आँखों से जो आप communicate करते हैं, that is occlusence. Haptic अभी discuss किया.
प्रोक्सेमिक्स क्या होता है? जल्दी बोलो, आंसर मत समझो, बाकी चीजें भी बताओ, प्रोक्सेमिक्स क्या होता है? यस, स्पेस लिमिटेड, आपकी प्रोक्सिमिटी में आप कितना आ सकता है कोई, ठीक है, दैट इज प्रोक्सेमिक्स। काइनेसिस क्या होता है? अरे डिस्टेंस हो गया यार, आगे बढ़ो जल्दी जल्दी। काइनेसिस क्या होता है? बॉडी मूवमेंट से जो आप एक्सप्लेन करते हैं, ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ये व्हाट आई एम ट्राइंग टू डू, ट्राइंग टू एक्सप्लेन थिंग्स। मैं मुंह से भी बोल के समझा सकता हूं, बट बॉडी लैंग्वेज, ठीक है, लेकिन मैं मुंह से बोल रहा हूं ना, तो बॉडी लैंग्वेज आई एम यूजिंग जस्ट एज ए मीडियम, बट बेटर वुड बी कि यार ये क्या हुआ, मैं मारूंगा तेरे को, पढ़ लो थोड़ा सा, ठीक है। तो दिस इज द जेस्चर, अगर मैं मुंह से ना बोल के, दिस इज वॉट द काइनेसिस इज अबाउट। आई एम ट्राइंग टू कम्युनिकेट थ्रू बॉडी लैंग्वेज, इट इज अ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। ओके, सो दिस इज, आई होप ये सारी टर्मिनोलॉजी समझ में आ गई, इन पे किसी पे भी क्वेश्चन आ सकता है गाइज, इंपॉर्टेंट है, दैट्स व्हाई आई एम टेकिंग दिस अप विद यू। यहां पे सारी चीजें एक्सप्लेन की गई हुई है, जेस्चर्स, फेशियल एक्सप्रेशंस, ठीक है, एक बार पढ़ लेना, रिवीजन हो जाएगा, 8 बजे आपको पीडीएफ मिल जाएगी, कल के लिए वॉज मैंने बता ही दिया यार, ठीक है। अटेम्प्ट द क्वेश्चन, सेकंड लास्ट क्वेश्चन, so what's the answer, is it a semantic barrier, psychological barrier, organizational barrier, personal barrier, all of the above? क्या हमें semantic barrier की understanding है पूरी? जल्दी जल्दी बताओ, सिर्फ attempt मत करो, इसका meaning भी समझो, what is a semantic barrier? Semantic barrier is something when there is a difficulty in understanding what the other side means. Let me give you an example. एक पता है Olympics की बात है, I think Asian, not Olympics, it is Asian Games की बात है. There was an Indian athlete, I am forgetting her name. It was 1980s की कुछ कहानी है, ठीक है. Sir, please हिंदी में, ठीक है. तो वो क्या था, वो रेस में दौड़ी और वो रेस में फर्स्ट भी आई, बट स्टिल उनको अपना मेडल देना पड़ा। क्यों देना पड़ा? बिकॉज पता क्या होता है, वहां क्या था कि एक व्हाइट कलर का फ्लैग रखा हुआ था, और उस व्हाइट कलर के फ्लैग से आगे आप नहीं जा सकते जब व्हेन यू आर रनिंग, तो आई थिंक देयर वर सम नॉर्म्स कि आप वो व्हाइट कलर के फ्लैग से आगे नहीं जा सकते। अब वो क्या हुआ, वो फ्लैग के आगे चली गई, सो शी वॉज डिसक्वालिफाइड, इवन आफ्टर कमिंग फर्स्ट शी वॉज डिस्क्वालिफाइड। अब ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इंडिया में क्या होता है, व्हाइट को हम ये कंसिडर नहीं करते, हम रेड को कंसिडर करते हैं कि इसके आगे नहीं जाना, बट जापान में क्या होता है, जापान में थी आई थिंक वो, या फिर मलेशिया में, आई एम नॉट श्योर अबाउट द कंट्री, आप मीनिंग समझो, वहां पर क्या होता है, दे कंसिडर व्हाइट एज ए फ्लैग टू स्टॉप। सो वो उस सिग्नल को ही नहीं समझ पाए, देर वॉज अ सिमेंटिक बैरियर, देर वॉज ए प्रॉब्लम ऑफ अंडरस्टैंडिंग द actual communication. So that is what semantic barrier is. Psychological barrier, अपने दिमाग में एक barrier है psychological, क्या मैं सेवी का कर सकता हूं नहीं कर सकता, ठीक है, that is psychological. Organizational barrier, बहुत सारे scams होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, they are organizational barriers because वो information बाहर नहीं आने देते timely, इस वजह से वो इतने बड़े बड़े scam हो जाते हैं। क्या करते हैं वो, दे फोर्स देयर अकाउंटिंग रिपोर्ट्स, इनकम स्टेटमेंट्स, ठीक है, ये ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर, अकाउंटिंग है भैया, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो अकाउंटिंग में भी इसको समझ लेना।
ठीक है. एंड पर्सनल बैरियर्स, पर्सनल मींस हमारे अपने पर्सनल इश्यूज की वजह से हम एक दूसरे से बात करना नहीं चाहते. तो इसमें क्या है, आइडेंटिफाई द बैरियर. इट इज पर्सनल. सुपीरियर अपने जूनियर पे भरोसा नहीं करता, जूनियर को लगता है कि मेरा बॉस नहीं करता. क्या था स्टेटमेंट, लेट्स मी सी. सुपीरियर डजंट ट्रस्ट हिज सबॉर्डिनेट्स एंड आइडेंटिफाई द बैरियर. हाँ, सो बिकॉज इट इज बिकॉज ऑफ पर्सनल बिलीव्स. ठीक है, समझ में आया नहीं आया, अदरवाइज आई विल एक्सप्लेन इट अगेन. यार ये एसआर के छोड़ो यार, मुझको वो पसंद नहीं है देखो ज्यादा. ठीक है, जल्दी जल्दी जल्दी. हाँ एक चीज है यार, एक चीज आपके आरबीआई में क्वेश्चन आया था कि लिंग्विस्टिक बैरियर क्या होते हैं. सो लिंग्विस्टिक बैरियर को क्या हम सिमेंटिक बैरियर भी कह सकते हैं. लिंग्विस्टिक बैरियर, चलो जल्दी से बताओ वहां क्या होता है. देयर इज अ प्रॉब्लम ऑफ अंडरस्टैंडिंग द लैंग्वेज ऑफ अदर. सो अगर आपको कोई लैंग्वेज की प्रॉब्लम की वजह से कहता है तो आप सिमेंटिक नहीं लिखेंगे, आप वहां पे लिंग्विस्टिक लिखेंगे, बिकॉज दैट इज अ मोर एप्रोप्रिएट आंसर. दो लिंग्विस्टिक इज अ वन स्पेशल कैटेगरी ऑफ सिमेंटिक बैरियर. ठीक है, नाउ मूविंग ऑन टू द लास्ट क्वेश्चन. चलो जल्दी से खत्म करते हैं. ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं तो इसको एक्सप्लेन नहीं करूंगा. बोथ आर सेम नहीं है दोस्त. सिमेंटिक इज डिफरेंट, लिंग्विस्टिक इज जस्ट अ स्मॉल कंपोनेंट ऑफ सिमेंटिक. सो सी लेटरल कम्युनिकेशन. सो गाइस सिंपल है, लेटरल मीन्स हॉरिजॉन्टल. दोस्त हु आर वर्किंग एट द सेम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कम्युनिकेट विद ईच अदर. ठीक है, वर्टिकल आपको बता दिया, डाउनवर्ड बता दिया, डायगनल बता दिया, कवर्ड ईच एंड एवरीथिंग रिगार्डिंग द कम्युनिकेशन चैनल्स, देन नेटवर्क्स, देन आल्सो द टाइप्स ऑफ बैरियर. जितने भी इंपॉर्टेंट टाइप्स ऑफ बैरियर्स है वो हम कवर कर चुके. सो गाइस टिल नाउ व्हाट वी हैव कवर्ड, वी हैव कवर्ड द मोटिवेशन, लीडरशिप एंड कम्युनिकेशन. कल के सेशन में देर विल बी वन और टू और मे बी मे नॉट, बिकॉज कम्युनिकेशन यार बहुत ज्यादा नहीं है. कम्युनिकेशन इज बहुत सिंपल है, ज्यादा टेंशन मत लेना. कल के सेशन में पढ़ के आना जनरल मैनेजमेंट एंड एचआरडी, मजा आएगा, बहुत बढ़िया है, बहुत इजी से करेंगे. ठीक है, अब अगर किसी के कोई डाउट्स है वो अपने कमेंट्स लिख दो, नहीं तो फिर वील रैप अप द सेशन. जिनका कोई डाउट नहीं है दे कैन लीव द सेशन, टाइम वेस्ट मत करो, जाके पढ़ो, 8 बजे पीडीएफ मिल जाएगा. कल के लिए आई एम वेरी सॉरी. और यार थोड़ा सा मतलब रिविजन करके आया करो, अच्छा लगता है, पार्टिसिपेट करो. सर पीडीएफ टेलीग्राम में नहीं मिल रहे, डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दीजिए प्लीज. ओके प्रणव, विल ट्राई टू डू सो. या देखो वहां पे क्या होता है, इट्स क्वाइट इजी वहां मेजोरिटी. आप एक काम करना, आप सर्च में जाके ढूंढना लेक्चर 1 टॉप 100 एमसीक्यूज ऑफ मैनेजमेंट, दिस इज लेक्चर 2. आज की पीडीएफ 8 बजे आ जाएगी तो इजली. सुभाशीष आप, इट्स योर चॉइस. ठीक है, बेटर आप हमारी सपोर्ट टीम से बात करो कोर्स के रिगार्डिंग. और यार देखो कोर्स के रिगार्डिंग कुछ भी हो, जो एक इंपॉर्टेंट सजेशन है मेरा एज अ पर्सनल सजेशन है बेसिकली. यार वी रेगुलरली रन ह्यूज डिस्काउंट्स, सो जो एग्जैक्ट प्राइस है वो पे मत कर देना, डिस्काउंट का वेट करते रहो, मजा आएगा. यू विल गेट ए क्वालिटी कंटेंट एट ए मच चीपर प्राइस. और यार मजा आया तो थम्स अप दे दो, वो तो बहुत जरूरी है, कमेंट सेक्शन में भर दो, तभी यार मजा आता है, तभी मजा आता है व्हेन यू एंगेज कि हाँ सर मजा आया, वी हैव लर्न समथिंग, वी आर कमिटेड फॉर द नेक्स्ट सेशन, लिख दो. ठीक है, एंड इफ देयर इज एनी डाउट, इफ यू वांट टू रीच आउट टू मी, दिस इज द नंबर वेर यू कैन कॉल, और यू कैन ऑल्सो ड्रॉप एस एन ईमेल एट hello@edutech.co.in. आई विल डेफिनेटली रिप्लाई, बेटर यूज द ईमेल. ठीक है, किसी का कोई भी डाउट है इस ईमेल पे ड्रॉप कर दो, आई विल डेफिनेटली रिप्लाई टू दिस. टेलीग्राम चैनल का लिंक कमेंट सेक्शन में है.
प्रणव आई वुड अटेंड लाइव क्लासेस बट 2x स्पीड में देखना ज्यादा सही लगता है यार. देखो आई नीड टू कैटर टू द मैक्सिमम ऑडियंस, दोज हु आर ज्वाइनिंग द सेशन फॉर द फर्स्ट टाइम एंड दोज हु आर ऑलरेडी माय स्टूडेंट्स. सो जिसको जो पढ़ के आया है इट्स गुड, जो नहीं पढ़ के आया उसको थोड़ा एक्सप्लेन करना पड़ता है, दैट्स व्हाई यू नीड अ 2x. ठीक है, तो मजा आना चाहिए सेशन में. So guys, that is all from my side. I hope you have enjoyed the session. If you enjoyed, do share this video with your friends. Do give a thumbs up and make a comment in the comment section that you have learned something new and you are committed for the next session. So guys, that is all from my side. I'm your mentor Veen now, signing off.